Our next guest of the day, Lieutenant General D.B. Shekhatkar. I am privileged that I got this opportunity to introduce the general. Sir has served in the Indian Army for more than 4 decades, during which he held many important commandant staff and instructional appointments. An infantry officer, he has the distinction of commanding a brigade in the Punjab, a division in the Kashmir Valley, and a corps in the Northeast. He has also served as an additional director, general military operations, as well as additional director general, perspective planning at Army Headquarters, New Delhi. He was closely associated with finalization of peace and tranquility agreement between India and China during the prime ministership of late Shri P.V. Narasimha Rao. He also been a member of the expert committee on the implementation of peace agreement with China and Indo-US Defense Co-op Group. A soldier, a scholar, he holds MSc in Defense Studies of Madras University, MA in Strategic Studies of University of Allahabad, PGD in Ecology and Environment, and PGD in Weapon and Equipment Management, a highly decorated senior officer of the Indian Army. He was awarded Vishisht Seva Medal for distinguishing services in the Northeast, Ati Vishisht Seva Medal for combating terrorism in Punjab and Kashmir, and Param Vishisht Seva Medal for combating terrorism and insurgency in Jammu and Kashmir and Northeast. After retirement, General Shekhatkar is now associated with a number of educational institutions and NGOs. He devotes time to educate and build youth to meet the future challenges of life. I now request, sir, to inspire us through your words. Right, thank you so much. Respected Director Sir, the member of faculty, and my friends, a very good morning to you all. But before I speak to you, I would like to have 2 things very clear from you. Aap se main kaun si bhasha mein baat karun? Big question. How many are you from Uttar Pradesh? Great, wonderful. How many from Gujarat? Superb. Karnataka? Thank God. Tamil Nadu? Okay. Maharashtra? Madhya Pradesh? Great. Bihar? I'm sure must be some from Bengal also. Great. So see, here the whole India is sitting here in this wonderful institution. This morning, you find entire country, the young people of this country. So the biggest problem for a speaker is which language to speak. If I speak to you from here, it will go above board. नहीं का मराठी मध्ये म्हणतात वाऱ्यावरची व्रत. काय बोलला काही कळलं नाही, काय सांगितलं काही कळलं नाही. सकाळी जसे आले होतो तसे मी गेलो. म्हणजे अगर आप दिमाग से बात करेंगे तो दिमाग के ऊपर से ही चला जाता है ना. आय विल स्पीक टू यू फ्रॉम हियर फ्रॉम माय हार्ट एंड आय विल स्पीक टू यू ऑन द इश्यू ऑफ योर लाइफ. व्हाट इज गुड फॉर यू एंड व्हाट विल बी गुड फॉर यू एंड इफ इट इज गुड फॉर यू, it will be good for your parents, it will be good for your nation, and it will be good to yourself. And that is why I have coined this word as dabang. Aapne picture suna hoga, dekha hoga dabang, hai na? Wo dabang nahi jisme Salman Khan kurti uta ke pehen jata hai. That dabang is not here. Dabang has to be in life. Hai na? Ek usme gana bhi hai, dabang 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 gaata hai na? अगर आपने ऐसे गाना यहाँ शुरू कर दिया तो आप दबंग बन जाओगे, सबेरी बन जाओगे. यू डोंट टू वेरी वेट. सो आई मेड दिस प्रेजेंटेशन इन सिंगापुर. अभी मैं गया था वहाँ
So I was speaking to an international audience, how to be a dabang in life. क्योंकि जब तक दुनिया में आप दबंग नहीं होंगे, आपको सब दबा करके रखेंगे. कोई बुद्धि के रूप में दबाएगा, कोई शरीर के रूप में दबाएगा, कोई पैसे के रूप में दबाएगा. तो दबाव में ही आप काम करते रहेंगे. क्या वो जिंदगी हमको चाहिए कि आप हर आदमी दबाए? जिंदगी वो चाहिए जो आप दूसरे को दबा सकें. दबाने का मतलब ये नहीं उसको दबा के खींच के रख दिया. नो, दबाने का मतलब है कि उस दबाव के कारण आप दूसरों को तरक्की दे सकें. दैट इज द मीनिंग ऑफ दबंग. सो आई विल स्पीक टू यू फ्रॉम द लैंग्वेज ऑफ माय हार्ट टू योर हार्ट. एजुकेशन नेवर गोज वेस्ट इन लाइफ. फर्स्टली आई मस्ट कॉम्प्लीमेंट यू, आई कॉन्ग्रेचुलेट यू. आपने जो दिस वंडरफुल इंस्टीट्यूशन यू हैव ज्वाइन इज द बेस्ट डिसीजन यू हैव टेकन. Because it is not where you study, but it is what you study. आप कहाँ पढ़ते हैं उसका कोई महत्व नहीं होता है, लेकिन आप क्या पढ़ते हैं उसका महत्व होता है, और आप किससे पढ़ते हैं उसका महत्व होता है. जब हम छठवीं पाँचवीं छठवीं क्लास में पढ़ते हैं घर में, यू डोंट से कि यार मैं अपनी मामा से पढ़ूंगा अगर मेरी मदर अमेरिका की हो. ऐसा तो नहीं बोलते ना. वो तो जो हमारी मम्मी है उससे ही हम सीखते हैं ना. वो बोली कपड़े ठीक से पहनो, खाना ठीक से खाओ, मुंह में उंगली मत डांट मत डालो. हमारी मदर बताती ना. यूरोन से कितने नहीं, वो तो अमेरिका की होना चाहिए यार, तभी उसकी बात सुनेंगे हम. अब वो बाप कहाँ से लाएगा अमेरिका की मम्मी आपको? आप तो मुजफ्फरपुर में बैठे हैं बिहार में. सो इट इज़ नॉट वेयर यू स्टडी, इट इज़ व्हाट यू स्टडी एंड फ्रॉम हुम यू स्टडी. आप में से बहुत से लोग सोचते होंगे यार काश मेरे पिताजी मुकेश अंबानी होते, मैं ऐश करता. नहीं हो सकते ना, मुकेश अंबानी नहीं हो सकते ना पिताजी, क्योंकि आपके पिताजी का नाम है राम कुमार वर्मा. अब मुकेश अंबानी कैसे होंगे वो? पर आने वाले समय में आपने इतना अच्छा काम करना चाहिए कि लोग बोलें कि काश मैं उनकी औलाद होता, कि मेरा बाप सर होते. हालांकि उनकी अभी शादी नहीं हुई, थैंक गॉड. लेकिन आपने वो दबंग बनना चाहिए कि दुनिया आपको देख के बोले कि काश मैं ऐसे बन जाऊं. एंड दैट इज व्हाट इज IIEBM फॉर. यहां पर जो आपको पढ़ाया जाएगा, यहां पर जो कुछ भी आपको सिखाया जाएगा, अब आपको पढ़ाने की उम्र नहीं है आपकी, आप पढ़ चुके. जो कुछ भी आपने पढ़ना था आपने पढ़ लिया पूरा, अब आप पढ़ाने के लायक हो गए हैं, है ना. जब आप छुट्टी में जाएंगे अपने पिताजी को बोलेंगे डैडी आप पढ़ते थे, मैं पढ़ता हूं, वो व्याकरण आप बता देंगे अपने पिताजी को. You know, you will tell him the difference between past tense and present tense. मम्मी ने अगर आपको बोला बेटा कपड़े जरा ठीक से पहन लिया करो, कॉलेज जा रही हो, अरे बोले मम्मी आप किस जमाने की बात करते हो? बोले बेटा हम, अरे मम्मी आप पढ़ती थी, मैं पढ़ती हूँ. व्याकरण पढ़ाएंगे उनको आप, तो पढ़ाने का टाइम आपका खत्म हो गया. नाउ द टाइम हैज कम फॉर यू टू लर्न वॉट इज गुड इन लाइफ. वॉट इज गुड इन लाइफ, किसी ने कहा था. आप में से यूपी एमपी बिहार के होंगे, हिंदी तो आती है थोड़ी बहुत. एनीबडी हु डजंट लाइक हिंदी, किसी को है यहाँ जिसे हिंदी से परहेज है? आई डोंट लाइक हिंदी, ऐसा कोई है? यू बेटर लर्न हिंदी, बिकॉज इस दुनिया में रहने वाला, इस पृथ्वी पर रहने वाला प्रत्येक छठवां व्यक्ति जो है, एवरी सिक्स पर्सन ऑन दिस अर्थ इज इंडियन. यू नो इट, पता है आपको? नहीं पता तो आज से आप ध्यान रखना. एवरी सिक्स पर्सन ऑन दिस अर्थ इज ए इंडियन. तो भारतीय भाषा, भारतीय संस्कृति, भारतीय समृद्धि, भारतीय ज्ञान इज द बेस्ट इन द वर्ल्ड. इसका मतलब ये नहीं कि इंग्लिश इज नॉट इम्पॉर्टेंट, इज वेरी इंपॉर्टेंट. इसीलिए कल से जब आप इस कॉलेज में आए हैं, दिन भर आपको इंग्लिश ही पढ़ाएंगे. बिकॉज इंग्लिश इज नॉट द लैंग्वेज ऑफ गुलामी, वो गुलामी की भाषा नहीं है. टुडे द इंग्लिश इज द लैंग्वेज ऑफ इंटरनेशनल कन्वर्सेशन. मान लीजिए आप यूपी से हैं और आप सेल्स मैनेजर बन के केरला में जाएंगे, फर्ज कीजिए आप वहाँ गए और आप यूपी की भाषा में बोलोगे, कोई समझेगा आपकी बात?
है नहीं, नहीं समझिए, तो हिंदुस्तान में रहकर भी आपको इंग्लिश बोलना पड़ेगी। या अगर मान लीजिए मैं महाराष्ट्र का हूँ और मैं बंगाल में जाता हूँ वहाँ काम करने के लिए, आई एम देयर मार्केटिंग मैनेजर, और मैं अगर मराठी में बात किया, काय भाऊ कैसे काय चल रहे हैं, वो मुझे दो मारेगा खींच के, कहाँ भाव की बात कर रहा है, कौन भाव, यहाँ कोई भाव नहीं है यहाँ पर। क्योंकि बंगाली में भाव को बड़दा बोलते हैं या दादा बोलते हैं, नहीं नहीं अगर वही दादा शब्द आपने बम्बई में किया आपको फिर मारेंगे, तू मेरे को दादा समझता है क्या। सो इट इज द लैंग्वेज ऑफ द पीपल यू हैव टू अंडरस्टैंड, एंड देयर फोर इफ यू विश टू बी डूइंग वेल इन द वर्ल्ड यू मस्ट अंडरस्टैंड योर ओन कंट्री फर्स्ट, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। एंड देयरफॉर आई एम रिपीटिंग वंस अगेन, अब जब तक आप यहाँ पढ़ रहे हैं कभी अपने दिमाग में बात मत लाइए आप कभी भी गलती से भी, काश मैं IIM अहमदाबाद में जाता, अगर जाना था तो आप चले गए होते। आई वॉज जस्ट देयर 15 days बैक, ऐसे ही मेरा लेक्चर वहाँ चल रहा था, आई थिंक आई गॉट, काइंडली जस्ट स्विच इट ऑफ काइंडली सर, अरे एंड इफ इट इज़ माई वाइफ प्लीज डोंट आंसर, ओके, नहीं वो बोलेंगे तुम कहाँ हो, कहाँ क्या कर रहे हो तुमको, है ना, और मैं बोलूँगा मैं कॉलेज में लेक्चर दे रहा हूँ, बोले कि तुमको अकल तो है नहीं, लेक्चर कैसे देते हो तुम, और वो आपको सब तमाम सुन जाएगा, इसलिए मैं बंद करना भूल गया वो डर के मारे। द पॉइंट एट इश्यू इज इन द वर्ल्ड यू मस्ट डू वेल, एंड यू विल डू वेल ओनली अगर आप में खुद अच्छा करने की तमन्ना हो। उर्दू में कहावत है, मैं कुरान पढ़ता हूँ पिछले 29 ईयर से मैं कुरान पढ़ता हूँ, क्योंकि हमारा जो सबसे बड़ा दुश्मन अभी है वो उस कुरान को पढ़ के ही हमसे बदला लेता है, इसलिए पढ़ना पड़ता है उसको। खुदा ने आज तक उस शख्स की हालत नहीं बदली, ईश्वर ने कभी भी आज तक उस व्यक्ति की हालत नहीं बदली, खुदा ने आज तक उस शख्स की हालत नहीं बदली न हो जिसको एहसास खुद अपनी हालत के बदलने का। जिस दिन आपको एहसास हो गया कि मैंने बदलना है, मैंने बड़ा होना है, मैं अच्छा बनूंगा, तभी आप बदलेंगे, और उसके लिए आपको दबंग होना जरूरी पड़ता है। अभी सर ने बताया मैंने कितना पढ़ाई किया, अभी भी मैं विद्यार्थी हूँ, और इसीलिए मैं आपसे विद्यार्थियों की भाषा में ही बात करता हूँ। MA किया, MSc किया, डिप्लोमा किया, सब कुछ कर लिया, मैंने PhD की अपनी, PhD उसका विषय है लीडरशिप क्वालिटीज रिक्वायर्ड टू सक्सीड इन 21st सेंचुरी, मैनेजमेंट में है वो विषय, कि 21वीं सदी में अगर आपको तरक्की करना है, सक्सीड करना है, तो आप में कौन कौन से गुण होना चाहिए। लीडर वाले वो नहीं जो पार्लियामेंट में बैठते हैं, वो लीडर नहीं है, या फौज में जो है वो भी लीडर नहीं है। अगर आप एजुकेशन फील्ड में हैं तो आप लीडर हैं, अगर आप मार्केटिंग मैनेजर हैं तो आप लीडर हैं, अगर आप फाइनेंस मैनेजर हैं तो आप लीडर हैं, अगर आप गांव के मुखिया हैं तब भी आप लीडर हैं। सो एवरी ह्यूमन बीइंग इज अ लीडर, एंड देयरफॉर द बेसिक रिक्वायरमेंट इज फॉर लीडरशिप कि तरक्कियों की दौड़ में जो 21वां सदी जो है, इट्स अ स्पीडिंग सेंचुरी, होड़ लगी हुई है सब में, कौन आगे जाएगा, और जो पीछे रह गया वो रह गया, कोई आपको हाथ में लेके नहीं बोलेगा आगे आप आइए मेरे साथ में। कि तरक्कियों की दौड़ में उसी का जोर चल गया, बना के अपना रास्ता जो भीड़ से निकल गया। अगर आपने इस दुनिया की भीड़ में अपना रास्ता निकाल लिया पढ़ के, अपना 2 साल पूरा अभ्यास करके, तो आप सक्सेसफुल आदमी बन जाएंगे, और लोग आपके चलने हुए रास्ते पर जाएंगे, भैया इसने इस स्कूल में पढ़ के ये जनरल मैनेजर बन गया है, हमको भी उसी रास्ते से जाना चाहिए। रिमेंबर दिस इन लाइफ, तरक्कियों की दौड़ में उसी का जोर चल गया, बना के अपना रास्ता जो भीड़ से निकल गया। आप में से जो कोई बॉम्बे के होंगे, कभी गए होंगे, या पूना में देखिए आप लोकल ट्रेन में आप बैठते हैं, कितने लोग बैठे लोकल ट्रेन में, कोई बैठे हैं, हाँ तुम्हारा माही था सगैंडा, ओके। अगर आप कल्याण में रेलवे स्टेशन पर खड़े हैं और आपको बॉम्बे VT जाना है, CST, अगर आप ये सोचेंगे कि कोई ऐसी ट्रेन आना चाहिए जिसमें मेरे को बगैर भीड़ के जगह मिल जाए, आप जा पाएंगे ट्रेन में? हाँ, ऐसी ट्रेन जिंदगी में कभी नहीं आएगी वो, पर आपको धक्का मुक्की करके वो पकड़ लेना पड़ेगा, हाथ पैर रखने को जगह मिलती, और धीरे धीरे करते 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 आप अंदर चले जाते हैं, है ना,
और अगर आप यूपी या बिहार से आए हुए हैं तो उसको बोलते हैं भाई तू बाहर निकल, मैं अंदर बैठता हूं। दैट इज ए पॉइंट कि उसी का दौर चढ़ गया, बना के अपना रास्ता जो भीड़ से निकल गया। सेम थिंग अप्लाइज टू यू इन योर लाइफ, इन योर एजुकेशन, इन योर फील्ड। जब आप यहाँ पढ़ेंगे तो आपको पूरी जो फैकल्टी आपको पढ़ाएंगे, जो कुछ भी पढ़ाएंगे आपको, सबको बराबर पढ़ाएंगे वो। तो जो भी लेक्चर आपको मान लो मैं दे रहा हूँ तो मैं इनको तो नहीं बोलूँगा सर को मैं अच्छा बोलूँगा, मैडम को मैं गलत बोलूँगा, ऐसा तो नहीं होता ना। आई एम स्पीकिंग टू यू, ऑल ऑफ यू सेम, सही बात है कि नहीं? ओके, नाउ इट डिपेंड्स ऑन यू कि आप कितना लेना चाहते हैं। अगर आप यहाँ बैठ के सोच रहे हैं यार वो सलमान खान की शादी क्यों नहीं हुई, अब उसकी नहीं हुई तुमको क्या करना है? हैं, प्रियंका चोपड़ा का आदमी कैसे होगा? अरे तुम तो नहीं होगे ना यार, वो जो होगा वो होगा, तुमको क्या तकलीफ है? दीपिका पादुकोण को कैसा लड़का मिलेगा? अगर तुमने क्लास में बैठ के अगर आपने सोचा उसकी शादी आप रोक सकते हैं क्या? आपसे शादी करेगी क्या वो? हाँ, अगर नहीं है तो फिर आप काहे को बेकार में मत्थापच्ची कर रहे हो? बेहतर ये है कि आप यहाँ पढ़िए, जो जिस काम के लिए आप आए हैं, आपके पिताजी ने आपके माताजी ने लोन लिया होगा बैंक से, हो सकता है उसने अपनी बैंगल गिरवी रखी होगी, हो सकता है कि कर्ज लिया होगा, आपको यहाँ पढ़ने के लिए बैठा है, भेजा है, तो आप ये 2 साल में इतना पढ़िए कि आपको 2 साल के बाद में अच्छा प्लेसमेंट मिले, काम मिले। और अगर आपको अच्छा काम मिल गया तो दीपिका का पादुकोण अपने आप आएगी आपके पास, मुझसे शादी करोगे? फिर बोला नहीं नहीं फुर्सत नहीं, टाइम नहीं, निकल गया, क्योंकि तब तक आप 50 साल के हो जाओगे और वो बुढ़ी हो जाएगी। सो डोंट वरी उसका क्या होगा, इसका क्या होगा, आप सिर्फ ये फिक्र कीजिए कि मेरा क्या होगा। और उसके लिए आपको नेक्स्ट वन, अगर मेरा क्या होगा, यू हैव टू सी फर्स्ट, आप में कुछ काम करने की उमंग होना चाहिए कि मुझे कुछ करना है, मुझे कुछ बनना है, मुझे कुछ जिंदगी में हासिल करना है। देयरफॉर यू नीड उमंग, एंड फ्रॉम उमंग इट कम्स खमंग। महाराष्ट्र में लोग बोलते हैं ना खमंग, हाँ खमंग मंजे क्या, आप लोग होटल में जाते हैं खाना खाने को, आप बोलते हैं भैया दाल तड़का मार के देना, दाल तड़का मार के ही देते हैं, पर बोलते नहीं एक और तड़का मार दो उस पर। तड़के का मतलब क्या होता है कि आपकी सामान्य दाल जो हमारी सामान्य पर्सनालिटी है उस पर्सनालिटी को आप थोड़ा और पॉलिश कर दीजिए, सो यू बिकम बेटर देन एवरीबॉडी एल्स, दैट इज खमंग। अनलेस यू हैव गॉट उमंग यू कैन नॉट बी उमंग। अगर आपने कुछ करने की इच्छा ही नहीं है तो आप तो वैसे ही बैठे रहिए ना घर पे। एंड देयरफॉर द थर्ड इज अभंग। अभंग इन मराठी मीन्स भजन, तुकाचे अभंग, ज्ञानेश्वरा के अभंग। परंतु जिंदगी में अभंग मिलता है कि अपने काम को हमेशा करते जाइए, आप कभी तोड़िए मत, उसको खंडित मत होने दीजिए। अगर मान लीजिए आपने 2 साल के लिए कोर्स ज्वाइन किया है तो अब ये नहीं कि 6 महीने के बाद बोलेंगे यार अब मैं घर जाता हूँ, अगले साल आऊँगा पढ़ने के लिए, आपने तोड़ दिया, आपका अभंग हो गया वो। सो इफ यू हैव 3 ऑफ दीज देन यू विल बी अभंग। सो आई टोल्ड यू माई फर्स्ट PhD जो मैंने की है वो है लीडरशिप क्वालिटीज रिक्वायर्ड इन 21st सेंचुरी, ऐसे फ्यूचरिस्टिक रिसर्च है वो। सेकेंड PhD जो मेरी है अभी ख़त्म हुई है वो है लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म इन इंडिया एंड इम्पैक्ट ऑन इंडिया सिक्योरिटी, कि जो नक्सलवाद माओवाद जो पड़ रहा है भारत में उसका दुष्परिणाम भारत के ऊपर क्या पड़ रहा है, लोगों के ऊपर क्या पड़ रहा है, आदिवासियों पर क्या पड़ रहा है, इंडस्ट्री पर क्या पड़ रहा है, वो रिसर्च है। और अब मैं तीसरी PhD कर रहा हूँ। आप बोलोगे कि बुढ़ा पागल हो गया, इसको अकल ही नहीं है, 3-3 PhD कर रहा है, हम तो एक भी नहीं करेंगे। पागल व्यक्ति ही साइंटिस्ट बनता है। आजकल कोई बुद्धिमान को आपने साइंटिस्ट बनते हुए नहीं देखा होगा। जिसने बल्ब लगाया था, बनाया था, जब वो अपना एक्सपेरिमेंट कर रहा था लोग बोले गधा है, पागल है, बल्ब नाम की कोई चीज ही नहीं थी। कभी पढ़ा आपने मिस्टर वॉट्स जिसके नाम से बोलते हैं ना 60 वॉट का बल्ब, 40 वॉट का बल्ब है, उसको उन्होंने लोगों ने पत्थर मारे उसके गांव में, उसको गांव में आने से मना कर दिया, बोले पागल है। तो पर उसी वॉट्स ने बनाया हुआ बल्ब आज पूरी दुनिया में रोशनी दे रहा है। तो हर नॉलेज इस्तेमाल करने वाला आदमी पागल ही होता है, क्योंकि अगर पागल नहीं होता तो यही सोचता रहता प्रियंका चोपड़ा की शादी कब होगी। बुद्धिमान आदमी है, दुनिया की उसको चिंता पड़ी हुई है, सलमान खान की शादी कब होगी,
संजय दत्त की बीवी एक है, बच्चे दो क्यों हैं? अरे तुमको क्या करना है? सो नाउ माय थर्ड पीएचडी आई एम डूइंग इज थीसिस इज साइकोलॉजिकल वॉरफेयर इन 21st सेंचुरी, 21वीं सदी में मनोवैज्ञानिक युद्ध एंड द रोल ऑफ मीडिया। उसमें मीडिया का क्या रोल होता है? मीडिया यानी टीवी नहीं, सिनेमा नहीं, यूट्यूब, इंटरनेट, फेसबुक, ये बुक वो सब मीडिया ही तो है ना। एंड यू आर ऑल मीडिया ना, वी आर ऑल मीडिया। आई एम कम्युनिकेटिंग टू यू, आई एम ए मीडिया। यू आर लिसनिंग टू मी, यू आर ए मीडिया। सो थर्ड पीएचडी कर रहा हूँ मैं, इसलिए आपको बता रहा हूँ। ये नहीं कि मैं कितना बुद्धिमान हूँ, बुद्धिमान तो हूँ ही नहीं मैं, परंतु बुद्धिमान बनने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। सेम थिंग शुड होल्ड यू गुड कि अध्ययन जो होता है, शिक्षा जो होती है, उसका अंत नहीं होता कभी भी, कभी अंत नहीं होता है। पढ़ते जाइए आप, जब आप कॉलेज में हैं, आप जब कंपनी में जाएंगे तो कंपनी आपको पढ़ाएगी, जब आप कंपनी को रिप्रेजेंट करेंगे तो वो आपको पढ़ाएंगे, उस कंपनी के बारे में पूरी जानकारी आपको देंगे वो, एंड देन ओनली यू विल बी दबंग। नेक्स्ट वन सर, कमिंग ऑन दैट। एंड देयरफॉर अनलेस यू ड्रीम इन लाइफ, ड्रीम विथ योर आईज ओपन कि मुझे जिंदगी में कुछ बनना है, मैंने ये हासिल करना है। थोड़ी देर के बाद मैं आपको मैं बताऊंगा कि कैसे बनोगे करोड़पति, आई विल टेल यू, अगर आप सोएंगे नहीं तो। पर अगर आपने आंख बंद करके बाबा रामदेव हो गए तो ना फिर आप बाबा रहेंगे ना फिर रामदेव रहेंगे, आप कुछ और ही बन जाएंगे। सो व्हेन यू ड्रीम, यू मस्ट ड्रीम विथ आईज ओपन। ड्रीम्स आर नॉट दोज विच यू सी वाइल स्लीपिंग। स्वप्न वो नहीं है जो आप सोते हुए देखते हैं, स्वप्न वो होता है जो आपको सोने नहीं देता जब तक कि आप उस स्वप्न को साकार ना कर ले। दैट इज द ड्रीम। ड्रीम इज नॉट व्हाट यू सी व्हेन यू आर स्लीपिंग, ड्रीम इज द वन विच डज नॉट अलाउ यू टू स्लीप टिल यू अचीव व्हाट यू वॉन्टेड टू बी। एंड योर ड्रीम शुड बी टू बी ए दबंग, एंड टू बी ए दबंग यू मस्ट बी हैविंग द फर्स्ट पर्सनैलिटी इज द एजुकेशन, एंड दैट इज वॉट यू आर एक्वायरिंग टूडे हियर। सो ड्रीम विथ योर ईयर्स एंड आईज ओपन। अगर आंख बंद करके आप करेंगे, आप योग करते हैं, पर योग करने के समय में भी आपको योगी बताता है कि आपका ध्यान यहां केंद्रित कीजिए, तो हो सकता है आपका तीसरा नेत्र खुल जाएगा। सही बात है कि नहीं कि गलत बात है? पर आजकल जो मॉडर्न लड़कियां हैं, जितने फिल्म स्टार हैं, सबके चश्मे यहां ऊपर लगाते हैं, वो आंख पे नहीं लगाते, ऊपर लगाते हैं, देखा ना आपने, है ना? शायद हो सकता है उनको पता कि उनकी आंख शायद यहां कहीं होगी, ऊपर से दिखते हो। जितने बड़ी बड़ी है ना फैशनेबल लड़कियां जो होती हैं, उनके सबके काले चश्मे, आधी रात को भी काला चश्मा लगा के टीवी बैठती हूं। सो यू मस्ट ड्रीम विथ योर आईज एंड ईयर्स ओपन, ओनली देन यू कैन सी व्हाट इज गुड फॉर यू इन लाइफ। नेक्स्ट वन सर। सो ड्रीम, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ड्रीम? डी शुड स्टैंड फॉर ड्रीम, ए फॉर अरेंज। यू मस्ट अरेंज योर लाइफ। अरेंज मतलब क्या? अभी आपने एडमिशन लिया, आप यहाँ पर आए, आपने किताबें ली होंगी, आपने एडमिशन लिया होगा, आपने मोबाइल फ़ोन खरीदा होगा, पक्का खरीदा होगा। एनीबडी जिसके पास मोबाइल फ़ोन नहीं है, सी मोबाइल फ़ोन जो है वो जिंदगी का सबसे अभिन्न अंग हो गया है, क्योंकि सपनों का राजकुमार मोबाइल के जरिए ही आता है ना? ये राजकुमारी भी मोबाइल के जरिए आती है। किताबें नहीं होंगी तो चल जाएगा, अभ्यास के लिए पेन नहीं होगा तो चल जाएगा, मोबाइल होना जरूरी है। पर आप याद रखिए, अगर आपको अरेंज करना है, प्लीज कीप योर मोबाइल सेट अवे। आप फिर मुझे बोलोगे ये बुढ़ा पागल है, सर ने पता नहीं इनको क्यों इसलिए बुलाया है, ये हमको मोबाइल बोलने से मना कर रहा है। मोबाइल टेलीफोन जो है, इट वर्क्स ऑन न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, इट वर्क्स ऑन रेडिएशन। आपके मोबाइल में कोई तार लगा हुआ कहीं? Anybody's mobile? You are not connected na. So there is some power which is forcing the noise or the energy to come to your ear, and that is radiation. वो radiation आपके कान में आता है, और जो कान जो है ये पूरे मनुष्य का सबसे ज़्यादा जो है soft अंग होता है, कान और आँख। अगर आप आधा घंटे मोबाइल पर बात कीजिए और आप अचानक बंद कीजिए, आपको एक दो मिनट तक कुछ
नॉइज आती है कान में, दैट इज द इम्पैक्ट ऑफ रेडिएशन. कभी भी आप मोबाइल टावर पे देखिए, आपको कोई पक्षी नहीं दिखता है, जस्ट कभी वॉच करना आप. हालांकि उसने MBA नहीं किया है, उसने BSc नहीं किया, उसने साइंस नहीं किया, पर उसमें अकल है. मोबाइल टावर पर आपको पक्षी नहीं मिलेंगे, वो रेडिएशन ड्राइव करता है. सो इफ़ यू यूज़ मोबाइल सेट एवरी डे फॉर 3 आवर्स, 3 घंटे अगर आपने मोबाइल सेट का इस्तेमाल किया रोज, 35 साल की उम्र में आपको कैंसर हो जाएगा, भगवान भी नहीं बचा पाएगा, भगवान भी आपको नहीं बचा पाएगा. जो आदमी जिसने मोबाइल बनाया है वो भी नहीं बचा पाएगा, बिकॉज इट इज़ वर्किंग ऑन रेडिएशन. पर जो कैंसर आपको होगा एकदम से पता नहीं लगेगा आपको, इट स्टार्ट फ्रॉम योर ईयर, इट गेट्स इनटू योर ब्रेन बिकॉज दिस इज द नियरेस्ट प्लेस, एंड देन इम्पैक्ट्स योर ब्रेन एंड स्लोली स्लोली यू स्टार्ट गोइंग डाउन. आप ज़्यादा वो आपके मोबाइल पे देखिए, आप उंगली से करते हैं कुछ, तो भी वो SMS करते रहते हैं, 5-6 मिनट के बाद में आपकी उंगली जो है नम हो जाती है, वो इट इज़ वर्किंग ऑन. सो जिंदगी में अगर आपको दबंग बनना है तो मोबाइल सेट को थोड़ा दूर रखो. आप डोंट स्पीक मोर देन 30 मिनट्स इन अ डे, डोंट स्पीक इफ यू वॉन्ट टू बी दबंग इन लाइफ, कीप दिस मोबाइल सेट अवे. मैंने जानबूझ के वहां रखा हुआ है, क्योंकि अगर मैं पास में रखता तो उस मोबाइल की धड़कन से मुझे पता लग जाता कि मेरी बीबी मेरे को याद कर रही है, दिल की धड़कन. सो कीप द धड़कन अवे, डोंट एवर कीप योर मोबाइल फोन इन योर पॉकेट हियर. तरुण लोगों को आदत होती है वो सिरहाने के नीचे रखते हैं, क्योंकि राजकुमारी रात को सोते हुए आएगी, वो ऐसे रूप में आएगी कि आपको पता नहीं लगेगा कहां चली गई वो. कीप ऑल दिस नॉनसेंस अवे इफ यू वॉन्ट टू डू वेल इन लाइफ. स्टार्ट यूजिंग मोबाइल फोन ओनली फॉर 30 मिनट्स, डोंट यूज इट फॉर मोर देन 3 मिनट्स, डोंट प्लीज, अदरवाइज यू कैन नॉट बी दबंग. द सेकेंड इज द बैलेंस, बैलेंस इन योर डे टू डे लाइफ, एजुकेशन, योर बॉडी, योर मेंटल फिजिकल फिटनेस, द योर पर्सनैलिटी आपकी जो होती है वो बैलेंसिंग होती है. एकेडमिक में भी ठीक करना है, गेम्स में भी ठीक करना है, कैरेक्टर भी बनाना है, सब कुछ बनाना है, दैट इज़ अ बैलेंस मीनिंग इट अचीव. इफ यू आर डिसाइडेड टू बिकम ए मार्केटिंग मैनेजर देन यू मस्ट अचीव फॉर दैट. इफ यू डोंट अचीव देन यू कैन नॉट बी अ दबंग. न्यूट्रलाइज, न्यूट्रलाइज वॉट, न्यूट्रलाइज द बैड एलिमेंट्स इन द वर्ल्ड. जो गलतियाँ होती है हमसे अपने विद्यार्थी जीवन में, उनको न्यूट्रलाइज कीजिए. अभी आप देखेंगे 15-20 दिन के बाद में आपके कॉलेज में गाना सुनाई पड़ेगा आपको, कॉलेज में नहीं बजाते हैं, बाहर बजाएंगे हॉट रॉड में, चलती क्या खंडाला. अरे पढ़ने यहाँ आई, वो खंडाला काय को जाएगी बेचारी, वो खंडाला जाके करेगी क्या वो वहाँ पर. कल के पेपर में आपने पढ़ा होगा, यहाँ एक बड़ा भारी कॉलेज है, उसके लड़के लड़कियाँ पकड़े गए वो डांस पार्टी में, पढ़ा हुआ आपने, उनको जमानत हुई. सिम्बॉयसिस इंस्टीट्यूट के जो हिंजवाड़ी में हैं, उनके लड़के लड़कियाँ पकड़े गए वो रात को 12 बजे. यू रेड दैट ना? अभी कॉलेज में आके 8 दिन भी नहीं हुए, कल खंडाला पहले पहुंच गए वो, और मम्मी को बोले, मम्मी बहुत तकलीफ है, बहुत पढ़ाई करना पड़ती है यहाँ, अब खंडाला में जाके आप क्या पढ़ाई करोगे. कीप फ्रॉम ऑल दीज थिंग्स अवे, डोंट गेट इन्फ्लुएंस. आपका कोई दोस्त बोलेगा, आपका कोई, चल यार पिक्चर देखते हैं, डोंट डू दैट. फर्स्ट योर फोकस इज न्यूट्रलाइज द बैड इन्फ्लुएंस, गलत आदमी के प्रभाव से अपने आप को न्यूट्रलाइज रखिए आप, एंड देन ओनली यू विल बी एबल टू अचीव योर गोल. जो ड्रीम आपने देखा है, यदि आपने ये किया तभी उस स्वप्न की प्राप्ति करेंगे, तभी आपके स्वप्न की पूर्ति होगी, अन्यथा आप बिथर जाएंगे यहां से. दैट इज द पॉइंट यू शुड रिमेंबर ड्यूरिंग योर थिंग. नेक्स्ट वन सर, लुक एट दिस मैन, क्या है, कहां का सीन होगा, ये महाभारत का है. ओके, अर्जुना वॉज अ ग्रेट मैन, बड़ा योद्धे थे वे तो, बट ही नीडेड ए फैकल्टी,
He needed an advisor. He needed a Guruji. And who was his Guruji? Therefore, he was the Sarthi. Wo khud chalate the, and Arjuna was the Dhen. When you are studying in this college, in this institution, faculty is your Krishna. And you are the Arjuna. आप तभी अर्जुन के शरीर के महान बनेंगे जब आपने उस फैकल्टी से पढ़ाए हुए अनुसार अगर आपने काम किया तो. अगर कृष्ण ने अर्जुन को बोला होता कि अर्जुन तुम बाण चलाओ है? और अर्जुन ने मार दी होती आंख, युद्ध जीतते क्या? वो आंखियों के बाण मारेंगे सर हम तो. अरे ऐसे कहीं होता है क्या? आंखों के बाण मारने से शत्रु मरता है क्या? हाँ वो सिनेमा में ठीक है, आंखियों के बाण मारे दुनिया हमारी, वो बात दूसरी है, पर जिंदगी में ऐसा नहीं होता है. देयरफॉर यू शुड हैव फेथ, ट्रस्ट इन द कॉम्पिटेंस ऑफ योर फैकल्टी हु आर टीचिंग यू. ओनली देन यू कैन बी अर्जुना ना, ओनली देन यू कैन. अगर कृष्ण ने बोला होता कि अर्जुन तुम बाण चलाओ, और अर्जुन बोलेगा नहीं कृष्ण भगवान बाण नहीं चलाता, आज मैं गदा चलाता हूं, थक गया हूं मैं, युद्ध जीतता क्या वो? और अगर युद्ध नहीं जीतता तो क्या उनको अपनी संपत्ति प्राप्त होती? उनकी जो बेचारी पत्नी थी द्रौपदी, जिसका हरण कर लिया था, क्या उसको प्राप्त होती वो? सो सेम थिंग इन योर लाइफ, यू मस्ट बी एबल टू अचीव व्हाट यू वांट टू डू. सो डोंट एवर क्वेश्चन योर फैकल्टी. नेक्स्ट वन सर. एंड देयरफॉर ही वाज द फैकल्टी, उसने उनको बताया. जब भी आपके ऊपर कभी कोई ये आता है, कोई आपको तकलीफ होती है, कोई आपको विपत्ति नहीं आएगी, आपको मुसीबत आती है, रिंग अप योर मदर, स्पीक टू फैकल्टी, स्पीक टू द एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर कि सर हमको ये थोड़ा प्रॉब्लम है. ऑलवेज यू नीड सम गुड पर्सन. और इसीलिए कृष्ण भगवान को क्या बोलते थे वो? सखा. ये बात उन्होंने सखा. सखा वही होता है जिसमें साथी बनने की योग्यता होती है. उस व्यक्ति में योग्यता होना चाहिए. देयरफॉर व्हाट इज द एसेंस? सिलेक्ट गुड फ्रेंड्स, गुड कंपेनियंस. ऐसा आदमी मत ढूंढ लिए जो बोलेगा यार आज फैकल्टी को बोलते सर में तकलीफ है, चल पिक्चर देख के आएंगे. डोंट पिक अप दोज पीपल, बिकॉज नीदर, ना तो वो खुद आगे जाएगा ना आपको जाने देगा आगे. नेक्स्ट वन सर. एंड देयरफॉर यदि आप पे कोई प्रॉब्लम आता है, व्हेन यू आर फेस विद अ प्रॉब्लम, लुक फॉर ए वे कि मैं इस प्रॉब्लम को कैसे संभाल पाऊंगा, इसको हल कैसे करूंगा. भागने की कोशिश मत कीजिए आप उस प्रॉब्लम से. अभी 15-20 दिन के बाद एक प्रॉब्लम आपके पास आने वाला है सबसे बड़ा, जब आपका टेस्ट होगा. मान लो अगर आपका टेस्ट कोई हो गया, फैकल्टी ने कोई काम दिया, होमवर्क असाइनमेंट दिया आपको, तो आप बोलेंगे यार ये मुसीबत कहाँ से आ गई, हमको तो लगता था कि एमबीए में पढ़ना नहीं पड़ता. सो डोंट गेट वरीड ऑन दैट. इफ आई वॉज वरीड, क्या मैं 3 PhD कर पाता? कोई मेहरबानी से तो नहीं था भैया आ जाओ बुढ़े आ जाओ, तुम्हें कोई काम नहीं है PhD ले जाओ, ऐसा तो नहीं होता ना. वहाँ तो रगड़ा मारता होते, 5-5 साल लगते हैं कि एक PhD करने के लिए, और आपका गाइड आपको खींचता है. और मेरी जब पहली PhD हुई तो मेरे जो एग्जामिनर थे वो दोनों लेडीज़ थी, 3 लेडीज़ थी. वो जो चीफ एग्जामिनर जो वाहवा लेते हैं हम लोगों का, वो तीनों लेडीज थी. और किसी लेडी को अगर आदमी मिल जाए परीक्षा लेने के लिए तो वो तो उसकी खाल खींच के नहीं उतार देगी उसने. तो उन तीनों ने मेरे से खाल उतार ली मेरी पूरी. पहली सवाल किया जो हमारी चीफ एग्जामिनर थी, वाइस चांसलर थी, वो उनने पूछा जनरल व्हाई डू यू वांट टू PhD एट दिस एज, कि जनरल साहब इस उम्र में आप PhD क्यों करना चाहते हैं? मैंने अपने दिल में सोचा मेरी मत मारी गई थी, बुद्धि भ्रष्ट हो गई थी मेरी, इसलिए मैं कर रहा था. पर वो इंग्लिश में उसको मुझे बताना पड़ा, मैम यू नो 21st century ग्रेट सेंचुरी, अनलेस यू आर एजुकेटेड यू कैन नॉट सी. वेरी गुड. पर अगर यही मैं सत्य उसको वास्तविकता बता देता कि मेरी बुद्धि मारी गई थी इसलिए मैंने PhD की, क्या मैं पास होता? सो देयरफॉर यू शुड बी एबल टू पुट अक्रॉस योर पॉइंट ऑफ व्यू इन अ कन्विंसिंग वे. यदि आपने मुझे काला बोलना है, अगर आपने मुझे बोल दिया तू काला है, हाँ मैं बोलूंगा तेरे बाप का क्या आ जाता है. पर अगर आपने मुझे बोला जनरल शेखटकर यू लुक लाइक लॉर्ड कृष्णा, आप तो कृष्ण भगवान की तरह है, बोलेगे अरे भाई देखो इसने मुझे कृष्ण भगवान बना दिया, काला तो वो भी था ना. सो इन 21st century व्हेन यू बिकम MBA एंड व्हेन यू बिकम स्टूडेंट, नो हाउ टू स्पीक. सत्य बोलने के लिए भी अच्छे शब्दों का इस्तेमाल कीजिए आप. सत्य वही होगा, शब्द अच्छे होना चाहिए आपके. द
तो कॉलेज में जब आप बात करते हैं आपस में, क्लास में या वहाँ, गलत भाषा मत कीजिए, ओए गधे कहाँ जा रहा है। अब उसके पिताजी का नाम है राम कुमार, उसका बेटा यहाँ पढ़ने आया है, आप उसको बोल रहे हैं गधे कहाँ जा रहा है। तो एक गधा दूसरे गधे से उसी भाषा में बात करता है ना जो गधे को समझ में आती है। तो आपने जाने अनजाने में अपने आप को उस गधे की तरह बना लिया आपने। सही बात है कि नहीं कि गलत है? सो इफ यू गेट यूज टू गधा एवरी डे इन द मॉर्निंग एंड टुमारो यू गो फॉर इंटरव्यू टू रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, वो बोलेगा गधे कहाँ से आए हो तुम, क्योंकि आपने जिंदगी में आपकी आदत ही गधे की डाल दी ना पूरी। सो देयरफॉर रिमेंबर फॉर ए वे आउट एंड नॉट अ वे आउट, कि इससे मैं भागूं कैसे। नेक्स्ट वन सर। एंड देयरफॉर जब आपकी बुद्धिमत्ता होती है, एकाग्रता होती है, यू शुड बी लाइक चाणक्य। इफ यू विश टू डू वेल, ही कुड थिंक। 21st century में इफ यू वॉन्ट टू डू वेल, यू शुड बी एबल टू थिंक स्मॉल स्मॉल थिंग। आपकी घड़ी का जो कांटा होता है वो दाहिने से बाएं से दाहिने जाता है, क्लॉकवाइज ना, वी कॉल कॉल क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज। आपको कभी सोचना चाहिए ये क्लॉकवाइज क्यों जाता है, एंटी क्लॉकवाइज क्यों नहीं जाता। यू हैव टू थिंक ना, और जब आप सोचेंगे तो आपको उत्तर मिलेगा क्यों चलता है। या अगर आप बोलेंगे ये लाइट का बटन तो वहां पर है, ऑन में वहां करता हूं लाइट यहां आता है, व्हाई इट हैपेंस। स्मॉल स्मॉल थिंग यू शुड थिंक थिंक। सूर्य अस्त क्यों होता है, सूर्य उदय क्यों होता है, पक्षी शाम को पश्चिम से पूर्व की तरफ क्यों आते हैं, सवेरे पूर्व से पश्चिम की तरफ। अब वो तभी आप देखेंगे जब आपने शाम देखी होगी, जब आपने पक्षी देखे होंगे। अगर आप दिन भर टीवी के सामने बैठे होंगे तो पक्षी आपको कहाँ दिखेंगे, फिर तो नहीं दिखेंगे ना आपको। सो देयरफॉर योर कैपेसिटी टू थिंक एंड थिंक शुड बी फोर थिंग्स, चार चीज ध्यान रखना आप लोगों। जो ज्ञान रूपी रथ है जिसके लिए आप यहाँ पढ़ने आए हैं, ये एक ज्ञान का मंदिर है, और इस ज्ञान के चार रथ होते हैं, चार किसी भी रथ का मैंने आपको बताया पहले, चार पहिए होते हैं। दो पहियों पर चलने वाली गाड़ी होती है, रथ जो है हमेशा चार पहियों का होता है, और उस चार पहिए हैं व्हाट हैपन, क्या हुआ। फर्स्ट व्हील, जैसे आपकी मारुति कार में चार कार होती हैं, मर्सिडीज में चार ही होती हैं। आज तक दुनिया में कोई कार देखी जिसके दो कारियां होती हैं, यू कैन नॉट सी। सो फर्स्ट व्हील इज व्हाट हैपन, द सेकेंड मैन विल बी वेयर इट हैपन, क्या हुआ कहां हुआ। थर्ड व्हील शुड बी व्हेन इट हैपन, क्या हुआ कहां हुआ कब हुआ। और चौथा व्हील होता है व्हाई इट हैपन। क्योंकि ज्ञान रूपी रथ के ये चार W जो है वो व्हील्स हैं, और उसको चलाने वाला जो है कृष्ण भगवान की तरह जो सारथी होता है वो होता है हाउ इट हैपन। 4W 1H, व्हाट हैपन, व्हेन इट हैपन, वेयर इट हैपन, व्हाई इट हैपन एंड हाउ इट हैपन। दैट विल गिव यू द आंसर इन योर लाइफ, व्हाट कैन हैपन, आपकी जिंदगी में क्या हो सकता है, कब हो सकता है, कहां हो सकता है, कैसे हो सकता है और क्यों हो सकता है। अगर आपका कोई मित्र फेल हो गया 2 साल की परीक्षा के बाद में, तो आपको पता होना चाहिए कि वो 2 साल के बाद परीक्षा में दिए उसमें फेल हो गया, वो व्हाट हैपन, व्हेन इट हैपन एंड हाउ इट हैपन, क्योंकि उसने पढ़ाई नहीं की होगी। वो फैकल्टी को दिन भर पढ़ाता होगा कि सर आप तो गधे हो, आप कहाँ से यहाँ आ गए, मेरे शरीर का बुद्धिमान व्यक्ति, अगर आप जिंदगी में पढ़ाते रहेंगे लोगों को तो आप पढ़ोगे कब। सो रिमेंबर दीज फोर थिंग्स इन लाइफ, व्हाट हैपन, व्हेन इट हैपन, वेयर इट हैपन, व्हाई इट हैपन एंड हाउ इट हैपन। अप्लाई दिस टू ऑल योर लाइफ एंड यू विल बी लाइक चाणक्य, एंड इफ यू आर लाइक चाणक्य, मार्क माई वर्ड, योर कंपनीज विल कम एंड टेक यू। और इसमें पैसे की आवश्यकता नहीं होती है चाणक्य बनने के लिए। नागपुर में अभी, एनीबडी फ्रॉम नागपुर, ग्रेट। अभी जो लड़की पास हुई है 12वीं क्लास में, जिसको महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा नंबर मिलते हैं, कहाँ पढ़ाई की उसने, प्लेटफॉर्म नंबर 3 पे पढ़ाई की उसने। द गर्ल हु स्टूड फर्स्ट इन महाराष्ट्र हैज बीन स्टडिंग इन प्लेटफॉर्म नंबर 3 ऑफ नागपुर रेलवे स्टेशन। उसकी जो माँ है वो बर्तन मांजती है। जो लड़की अभी फर्स्ट आई है ऑल इंडिया चार्टर्ड अकाउंटेंट एग्जामिनेशन में, उसके पिताजी ऑटो ड्राइवर है, ऑटो रिक्शा ड्राइवर, भयंदर, एनीबडी फ्रॉम बॉम्बे, मीरा भयंदर वहाँ पर है। वो एक चाल में रहता है बेचारा, वो तमिलनाडु का रहने वाला। उसकी बिटिया
पूरे इंडिया में फर्स्ट आई है चार्टर्ड अकाउंटेंट में, उसका भाई नंबर दो पर आया। जैसे ही रिजल्ट आए, तमिलनाडु की मुख्यमंत्री जयललिता, उन्होंने उनके सेक्रेटरी को भेजा हवाई जहाज से, 15 लाख रुपए का चेक भेजा, इस लड़की को बम्बई में ढूंढिए कहाँ पर है ये, और उसको हमारी गवर्नमेंट की तरफ से आप ये इनाम दे दीजिए। गए ढूंढते हुए, गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु ने उसके ढूंढ के 15 लाख रुपए का सवेरे सोचा होगा उसने, जब तक रिजल्ट नहीं आया था। उसके पिताजी ऑटो रिक्शा ड्राइवर थे, जैसे ही रिजल्ट आया तरक्की मिली, वो लखपति बन गई अपने आप से। और ठीक उसी दिन 10:30 बजे सिटी बैंक, HDFC बैंक और ICICI बैंक, तीनों के बड़े अधिकारी वहाँ आए। उसको बेटी को बोला कि बेटा तुम हमारे कंपनी में आ जाओ काम करने के लिए, तुमको कितना पगार चाहिए हम देंगे। वही लड़की, उसके पिताजी शाम तक ऑटो रिक्शा ड्राइवर थे, पर उसकी बुद्धिमत्ता को देख करके लोग अपने आप दौड़े आएंगे आपके पास में। आप रघुनाथ माशेलकर को देखिए, कभी नाम सुना है किसी ने? Nobody heard? Anybody from Maharashtra heard this name? रघुनाथ माशेलकर? अच्छा, ग्रेट। रघुनाथ माशेलकर जो है एक बड़े साइंटिस्ट हैं, पूरी वर्ल्ड में जितनी भी साइंटिफिक लेबोरेटरीज हैं वहाँ उनकी फ़ोटो लगती है। अभी वो यहीं पर हैं, पुणे में ही रहते हैं वो। ग्रेट मैन। उनके पिताजी छोटपन में, उनका स्वर्गवास हो सकता है, मदर भी काम करती थी कहीं। उन्होंने बम्बई रेलवे स्टेशन के, मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन पे प्लेटफॉर्म नंबर 4 पे बैठ के पढ़ाई की उन्होंने। जिस बेंच पे वो तब पढ़ते थे वो बेंच आज भी वहाँ पर रखी हुई है, वैसी के वैसी। उस बेंच पर पढ़ा हुआ विद्यार्थी दुनिया का सबसे बड़ा साइंटिस्ट है, वो सबसे बड़ा साइंटिस्ट। यहीं पुणे में रहते हैं वो। डॉक्टर कलाम जो राष्ट्रपति बने, उनके पिताजी तो झोपड़ी में रहते थे, वो केरला में ताड़पत्री की झोपड़ी थी उसमें रहते थे, मच्छी पारते थे वो। उनका बेटा जो है वो नरेंद्र मोदी, देखिए आप, उन खुद ही बोलते थे हमारे चाय। तो ये 21st सेंचुरी जो है, दिस इज द सेंचुरी ऑफ इंदिरा। इंद्रियों का राज्य है, सुनना, देखना, सूंघना, टच करना और स्वाद। 5 इंद्रियां होती है जिसपे पूरा काम चलता है। किसी के पास छठी इंद्रिया है? एनीबडी हियर जो बोल सकता है नहीं सर मेरे पास 6 हैं? इन 5 इंद्रियों के अलावा कोई दुनिया में कोई दूसरी इंद्रिया है? द एबिलिटी टू स्मेल, टच, हियर, लिसन एंड फील। इज देयर एनी सिक्स्थ एलिमेंट? इज देयर एनीबडी? कुछ कोई तो होगा यार, बड़े आदमी का लगा यहाँ की। नहीं नहीं सर आप क्या बात करते, मेरे बच्चे हैं। एनीबडी? इट कैन नॉट हैपन, इट जस्ट कैन नॉट हैपन। ये दुनिया का लॉजिक ही खत्म हो जाएगा। 5 इंद्रियों के ऊपर ही पूरा विश्व चलता है। केवल 5 एलिमेंट्स पर ही पूरा दुनिया चलती है। 5 एलिमेंट क्या है? पृथ्वी जिस पर हम बैठते हैं उसको हम बोलते हैं वसुंधरा। आकाश जिसके नीचे हम बैठते हैं, 2nd एलिमेंट। 3rd एलिमेंट कौन सा है? वायु, जिसके बगैर हम जिंदा नहीं रह सकते हैं, है ना। 4th एलिमेंट इज वाटर। एंड व्हाट इज द 5th एलिमेंट? फायर। इसीलिए कोई भी कार्यक्रम शुरू होने के पहले आप अग्नि प्रज्वलन करते हैं, सरस्वती की वंदना करते हैं। इन 5 एलिमेंट के अलावा कोई 6th एलिमेंट है? इट कैन नॉट बी। जो आदमी होता है उसकी 5 उंगलियां होती है, जिसकी 6 है बोलता है कुछ तो भी गड़बड़ है, जिसकी 4 है बोलता है इसके पक्का ही गड़बड़ है। सो एवरीथिंग इज 5। 5 सवाष्ण, 5 ब्राह्मण, 5 अमृत, 5 पंचामृत, द होल थिंग रिवॉल्व्स अराउंड 5, एंड दैट इज अप्लीकेबल टू यू। एंड देयरफॉर 21st सेंचुरी इज द सेंचुरी ऑफ नॉलेज। द मोर नॉलेजेबल यू आर, द मोर पावरफुल यू विल बी। द मोर नॉलेजेबल यू आर, उतने ही आप पैसा ज़्यादा कमाएंगे। एंड देयरफॉर व्हेन वी से इंद्रिया, और इसीलिए 21st सेंचुरी में महेंद्र, धर्मेंद्र, ज्ञानेंद्र, देवेंद्र और नरेंद्र, ये सब इंद्रों का ही काम है पूरे में। यू शुड ऑल्सो बी द इंद्राज, इंद्राज ऑफ नॉलेज, इंद्राज ऑफ पावर। दैट इज द पॉइंट यू शुड से, एंड देन यू विल हैव, डोंट वरी, वो आदमी था पर बच्चियों में भी तो वही है। तो इट इज नॉट कि वो केवल लड़कों को ही बुद्धि आना चाहिए। नहीं नहीं, यू आर बेटर ऑफ, यू आर मच बेटर ऑफ। मेरी दोनों बहुएं हैं मेरे पास, मेरे बेटे हैं दोनों, तो मुझे तकलीफ बहुत होती है। हाय डैड, वो डैडी को डैड बना दिया उसने, मेरे बेटों ने। हमारे यहाँ पहले गांव में बोलते थे हाय पिताजी, है ना, अब्बा, जो कुछ भी बोलते हैं। हाँ, आप भी घर जाओगे अभी 2 महीने के बाद छुट्टी पे जब जाओगे
तो अच्छे खासे बाप को आप बोलोगे हेलो डैडी हाउ आर यू, वो बेचारा किसान है, माँ को माँ नहीं बोलोगे मम्मी बोलोगे, क्योंकि आपको अरे मम्मी बोलने लगी बेटिया पढ़ गई हमारी MBA करके आ रही है, माँ को मम्मी बना दिया विदाउट नोइंग कि मम्मी जो है वो मिस्र में अरब में डेड बॉडी को बोलते हैं मम्मी। तो पर तो हम तो जिंदा में ही अपनी ज़िंदगी में अपनी माँ को मम्मी बना देते हैं, वेट नहीं करते हम तो। यू आर द बेस्ट सो बिकम द इंद्रिया, और इसीलिए तभी आप बनेंगे आने वाले समय में भारत का राष्ट्रपति, भारत का पंत प्रधान, महाराष्ट्र का चीफ मिनिस्टर, बंगाल का चीफ मिनिस्टर, रतन टाटा, अंबानी जी आप में से ही होंगे, कोई बाहर से नहीं आएगा यहाँ पर, नोबडी कैन कम। सो यू आर द बेस्ट पीपल एंड यू विल रिमेन द बेस्ट टिल यू वॉन्ट टू बी सेकेंड बेस्ट, सो रिमेन लाइक हिम। नेक्स्ट वन, लुक एट दीज पीपल, द प्राइम मिनिस्टर, द प्रेसिडेंट ऑफ द मोस्ट पावरफुल कंट्री इन द वर्ल्ड, बराक ओबामा। इनका आपने जीवन चरित्र कभी पढ़ा? एक गरीब किसान के, मैंने गरीब घर से थे वो, दुनिया की जितनी मुसीबतें उन्होंने जीनी, ब्लैक थे, उनके पिताजी को यातनाएं हुई, ही द प्रेसिडेंट ऑफ इन मोस्ट पावरफुल नेशन इन द वर्ल्ड। हमीद करजाई जो अफगानिस्तान के राष्ट्रपति थे, एक सामान्य घर से आए थे, ट्राइबल थे वो, भारत में आए, यहाँ पर पढ़े वो, इंडिया में उनका एजुकेशन हुआ और वो अफगानिस्तान के राष्ट्रपति बने। तो गरीब घर में पैदा होना या छोटे घर में पैदा होना ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये कोई डिस्क्वालिफिकेशन नहीं है, पर बड़े घर में पैदा होने के बाद भी छोटा काम करना ये डिस्क्वालिफिकेशन है। दैट इज द पॉइंट यू शुड टेक फ्रॉम देयर। नेक्स्ट वन सर, और यहाँ देखिए आप क्या बोले इनके बारे में, कुछ बोलने के लायक है? मैं कोई राजनीति की बात नहीं कर रहा हूँ, पर क्या है इसमें? तो क्या आप ऐसा बनना चाहेंगे? आर यू वुड लाइक टू बी लाइक चाणक्य, लाइक ओबामा, लाइक करजाई? यू हैव टू डिसाइड आप क्या बनना चाहेंगे इसमें से। दैट इज द पॉइंट यू शुड टेक नोट। मैं कोई इसकी बुराई नहीं कर रहा हूँ, आई एम गिविंग द एग्जाम्पल ऑफ द वर्ल्ड। नेक्स्ट वन, लुक एट दिस, कॉलेज ड्रॉप आउट 27,000 करोड़ उनकी संपत्ति है। इसका मतलब ये नहीं कल आप यहाँ से भाग जाना कि कॉलेज ड्रॉप आउट, ये मिस्टर अडानी है, अडानी ग्रुप बहुत बड़ा ग्रुप है दुनिया का, वो ठेके लेते हैं बड़े बड़े, पर वो कॉलेज से इसलिए भागे कि उनके पिताजी स्वयं अरबपति थे। आप नहीं भाग सकते हैं, क्योंकि अगर आपके पिताजी अरबपति होते तो आप तो गिनते होते ना घर में बैठ के। बट द फैक्ट इज कि इस व्यक्ति ने अपनी बुद्धिमत्ता का प्रयोग करके इतनी ज़्यादा संपत्ति बनाई और आज एजुकेशन इंस्टीट्यूशन उनके चल रहे हैं, इज नॉट द मोस्ट सक्सेसफुल मैन। सो ओनली डिग्रीज आर नॉट इनफ फॉर अस टू बी इन लाइफ, बुद्धिमत्ता ज़्यादा आवश्यक होती है। मैंने 3-3 PhD किए हैं, तब भी मेरी धर्मपत्नी बोलती तुम गधे ही हो। अब मैं बोलूँ मैं कहाँ सुधरूंगा, तुमने कड़वा चौथ इतनी की है, अब मैं सुधर नहीं सकता, गलत कड़वा चौथ की आपने। तो डिग्री का होना बुद्धिमत्ता की निशानी नहीं होती है, लेकिन उस डिग्री के साथ अगर बुद्धिमत्ता भी आ जाती है देन यू बिकम लाइक अडानीज। मुकेश अंबानी, अनिल अंबानी, वो कभी IIM में पढ़ने नहीं गए थे, कभी नहीं गए, उनके पिताजी भी नहीं गए कभी, वो तो पेट्रोल पंप पे गाड़ी साफ करते थे ना, धीरूभाई अंबानी दुबई में, आज रिलायंस एम्पायर है, दुनिया की सबसे बड़ी एम्पायर है। तो यू बी लाइक दैट एंड यू कैन बी लाइक दैट, अगर ये हो सकता है तो आप क्यों नहीं हो सकते, क्यों नहीं हो सकते? अगर स्वयं आदमी अपने को बोलता कि मैं तो चाय बेचता था, मैं तो चाय कपड़े कब बसी धोता था, इफ ही कैन बी द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया व्हाई यू कैन नॉट बी? लगन होना चाहिए, उमंग होना चाहिए, एक साथ काम करने की शक्ति होना चाहिए, तभी आप दबंग होंगे। नेक्स्ट वन सर, योर एबिलिटी टू वॉच, इस पक्षी को पहचानते हैं आप? एनीबडी हु नोज दिस बर्ड, हाँ या ना? कौन है ये? ईगल है। इसकी क्या खासियत होती है और ये किस राष्ट्र का पक्षी है? ईगल इज द सिंबल ऑफ द अमेरिकन सुपर पावर। वो बोलते हैं अमेरिकन आईज होना चाहिए, उनकी दृष्टि जो है वो गिद्ध की तरह होना चाहिए, वो आकाश में उड़ता है पूरे, और आकाश में उड़ते उड़ते देखता है कि मरा हुआ आदमी कहाँ डला हुआ है या जानवर कहाँ डला हुआ है, वो आता है झपट्टा मार के निकाल के ले जाता है। वो यही करता है ना वो, हाँ ठीक वही प्रकार जो है अमेरिका वाले भी करते हैं कि दुनिया के किस राष्ट्र में सबसे ज़्यादा खनिज पदार्थ हैं, कहाँ पैसा है, कहाँ धन दौलत है, वहाँ जाके हमला करेंगे, तेल निकालेंगे, पैसा निकालेंगे, खुद करोड़पति बनेंगे, आपको कर देंगे।
So we should not become like America, but we should learn and pick up the thing from here. When you are studying, आपकी पूरी दृष्टि जो है वो किताब पर होना चाहिए, संसार पर होना चाहिए. उससे आपका ज्ञान बढ़ेगा, उससे आपकी बुद्धिमत्ता बढ़ेगी और पंख फैलने के लायक होगा. और जब आप में उतनी पंख फैलाने की शक्ति हो जाएगी, आप अपने आप बनेंगे. और इसीलिए डॉक्टर कलाम ने जो किताब लिखी थी उसका नाम है द विंग्स ऑफ फायर. द विंग्स ऑफ फायर. इफ यू डोंट हैव विंग्स, हाउ कैन यू फ्लाई? एंड इफ यू कैनॉट फ्लाई, हाउ कैन यू जनरेट द फायर? देयर इज अ कोरिलेशन बिटवीन दीज ऑफ थिंग. सो दैट इज व्हाट आई वुड सजेस्ट यू, प्लीज फॉलो दिस इन लाइफ. नेक्स्ट वन सर. एंड देयरफॉर एलिमेंट्स ऑफ सक्सेस. अगर आपको सक्सेस बनना है तो थोड़ी सी बातें आप ध्यान में रखिए. परसीव्ड पावर. आप क्या बनना चाहते हैं? यू वॉन्ट टू बी गुड अकाउंटेंट, यू वॉन्ट टू बी फाइनेंशियल मैनेजमेंट, यू वॉन्ट टू बी मार्केटिंग मैनेजर, यू वॉन्ट टू बी HR. आप बनना क्या चाहते हैं? सो योर परसीव्ड पावर. और आपकी ऑर्गेनाइजेशन के एम्बिशन क्या हैं? देन क्रिटिकल मास. क्रिटिकल मास मतलब क्या है? आपके पिताजी ने कितनी आर्थिक शक्ति लगाई है, उसके बाद आपके फीस देने की क्षमता है क्या, जमीन कितनी है, उसको सावध रखते हुए अपनी बुद्धिमत्ता के आधार पर विद्या हासिल करना. दैट इज द क्रिटिकल मास. देन इकोनॉमिक पोटेंशियल की जो बुद्धिमत्ता, जो आपने नॉलेज हासिल किया है, उसको आप पैसे में कैसे बनाएंगे? व्हाट इज इकोनॉमिक पोटेंशियल? जब आप प्लेसमेंट के लिए जाएंगे, इंटरव्यू के लिए जाएंगे, तो लोग आपकी बुद्धिमत्ता को देख करके ही आपको पकार देंगे ना, कि बगैर देखे वो पकार दे देंगे आपको. दे कैन नॉट गिव यू. सो क्रिटिकल मास. देन इज द स्ट्रेटजी. आपका जो है स्ट्रेटजी, यानी जैसा मैंने आपको अभी सवेरे से बता रहा हूं कि आपने पढ़ना है, पूरी कैरेक्टर बनाना है. दैट इज योर स्ट्रेटजी एट द मोमेंट. एंड देयरफॉर विल टू परसू द स्ट्रेटजी. कि मुझमें आत्मविश्वास होना चाहिए कि मैं पढ़ूंगा, मैं पढ़ के ही रहूंगा या पढ़ के ही रहूंगी और अपने जीवन के पूरे उद्देश्यों को मैं हासिल करूंगी. देन यू विल बिकम ए पावरफुल मैन लाइक अडानी, लाइक चाणक्य, लाइक ओबामा, लाइक करजाई. आज विश्व में देखिए आप, पूरा विश्व जो है ये 5 महिलाओं के हाथ में है. आपको पता है कभी 5 महिलाएं पूरे विश्व को काबू कर रही हैं? और तमाम की तमाम जो महिलाएं हैं वो फाइनेंशियल वर्ल्ड जो है उसकी वो हेड है. फेडरल बैंक ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स की जो अध्यक्ष हैं वो महिला हैं. जर्मनी की चांसलर महिला हैं. मार्गरेट थेचर महिला थी वहां पर. द वर्ल्ड मॉनेटरी फाउंडेशन की अध्यक्ष महिलाएं हैं वहां पर. इंदिरा नोई, आप देखिए वो कैंपा कोला पीते ना, पेप्सी कोला वगैरह, क्या दिल मांगे मोर है. डॉक्टर बोलता है नो मोर, नहीं तो आप जाओगे ऊपर. पर उसकी अध्यक्ष जो है वो इंदिरा नोई है. कहाँ की हैं? अपने यहीं की हैं, इंडिया की. दिमाग लगा के आज वो वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा बिकने वाला पेय पदार्थ है. देयर इज़ अ लेडी सुकार्नो पुत्री. दे आर ऑल कंट्रोलिंग द वर्ल्ड. So you have all the potential if you want to be. And that is what you should be doing. अपने यहाँ इंडिया में देखिए 5 महिलाएं थी और मुख्यमंत्री थी उस टाइम पर. पूरे भारत में शांति थी, पर उसके पहले पूरे विश्व में 5 महिलाएं थी, पूरे विश्व में शांति थी. एक थी मार्गरेट थेचर जो ब्रिटिश की प्रधानमंत्री थी. गोल्डा मेयर इसराइल की प्रधानमंत्री थी. जर्मनी की चांसलर शी वाज़ अ लेडी. इंडोनेशिया की जो प्रेसिडेंट थी शी वाज़ अ लेडी. एंड मैडम इंदिरा गांधी वाज़ द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया. तब विश्व में पूरी शांति थी वहाँ पर. दैट वाज़ द पावर दे आर वील्डिंग. अपने हिंदुस्तान में देखिए जयललिता जी तमिलनाडु में मुख्यमंत्री थी, राबड़ी देवी बिहार की मुख्यमंत्री थी, शीला दीक्षित दिल्ली में मुख्यमंत्री थी, मायावती जी थी वहाँ पर यूपी में, और वसुंधरा राजे थी राजस्थान में. पंचशक्तियाँ वो कंट्रोल करती थी इसे. सो बुद्धिमत्ता, लीडरशिप आर नॉट कन्फाइंड टू मैन और समथिंग. इट इज सबके लिए है. यू आर द बेस्ट. आज तक आपने कभी बताइए कोई मिस वर्ल्ड तो आपने सुना होगा, मिस यूनिवर्स भी सुना होगा. अब वो सुष्मिता सेन थी या जो भी थे, वो सब बच्चे वो हंसी आए ना. आज तक कोई आपने मिस्टर वर्ल्ड देखा है क्या? हो सकता है क्या? नहीं हो सकता ना. और जो मिस वर्ल्ड जो है या मिस यूनिवर्स जो है वो केवल दिखावे के ऊपर नहीं होता है कि आपने कैसे कपड़े पहने हैं, कैसे बाल हैं, लिपस्टिक कितना लगाया है, एडी कितने, इस पर नहीं होता है. वो जब आप खड़े होते हैं फाइनल में आकर के, आपसे सवाल पूछे जाते हैं
और उन प्रश्नों का यदि उत्तर आपने दिया देन यू बिकम मिस वर्ल्ड या मिस यूनिवर्स. जैसे ऐश्वर्या राय से पूछा था व्हाट विल यू डू, शी सेड आई विल गिव माय आईज टू द पीपल, मैं अपनी दृष्टि दूंगी, तो शी बिकेम द आइकॉन. ये शक्ति जो है वो क्रियान्वय शक्ति जो है केवल महिलाएं दे सकती हैं, पुरुष नहीं दे सकते. ये तो तोड़ने की शक्ति देंगे, किसको तोड़ना, पत्थर मारना, डंडे लगाना, ये सब ये काम करते रहेंगे. एंड देयरफॉर यू फाइंड मिस यूनिवर्स, मिस वर्ल्ड, विद्या, लक्ष्मी, सरस्वती, गंगा, यमुना, ये सब महिलाओं के नाम पर हैं. भारत में कोई नदी है जो पुरुषों के नाम पर है? ब्रह्मपुत्र हैज बिकम नाउ अ फीमेल, शी वॉज ब्रह्मपुत्रा पहले, वो परशुराम कुंड से जब निकलते थे ना वहां पर था वो. ओके, बट अदरवाइज जितनी भी नदियां हैं, गंगा, यमुना, सावित्री, गोदावरी, सब जो हैं ये, क्योंकि केवल उसमें ही वो शक्ति है कि जिसके पानी से आप खेती कर सकते हैं. समुद्र के पानी से आप खेती कर सकते हैं क्या? एक ग्लास पानी तो भी पी सकते हैं समुद्र का, पर लोग क्या बोलते हैं, नहीं नहीं वो तमाम नदियां जो हैं वो समुद्र में मिल जाती हैं, उनका अस्तित्व खराब हो जाता है. अरे अस्तित्व कहाँ खराब हुआ? गंगा घाटी की सभ्यता, सिंधु घाटी की सभ्यता, नर्मदा घाटी की, ये सभ्यता जो है वो महिलाएं निर्माण करती है ना, पुरुष नहीं करते हैं. पर भारत में जितने नाले मिलेंगे वो सब पुरुषों के नाम पर मिलेंगे. घरों का नाला, ये नाला, वो नाला, कोई अच्छी चीज़ नहीं मिलेगी आपको. दैट इज द पावर. सो डोंट थिंक यू आर लेस देन एनीबडी एल्स. नो प्लीज, नेक्स्ट वन. The best who will be able to lead your team, you should be able to inspire. It is not enough to follow, but you should be able to inspire people. Apne saath leke chalo logon ko. And there's a saying in the world. It says, if you wish to walk faster, yadi aapko tez chalna hai, if you wish to walk faster, walk alone. But if you wish to walk longer, यदि आपको दूर तक चलना है, walk together. And that is what the IIBM is doing. They are teaching you how to walk together. जिस कंपनी में आप काम करेंगे, जिस ऑर्गेनाइजेशन में आप काम करेंगे, आप अकेले की तरक्की नहीं हो सकती. जब तक उस कंपनी की तरक्की नहीं होगी, आपकी तरक्की नहीं होगी. And that is what they'll be teaching you here. I met Mr. Mayank in the morning. He was with me. I was talking to him. And I asked him, what is the best you get in this institution? इस education institution में सबसे अच्छी चीज़ आपको क्या मिली? And he told me, कि सर grooming. Grooming the person. आपको groom करना है. Not to become bridegroom, but to become a good groom. A good person, a good manager, a good philosopher, a good academician. Grooming is very important in this part. Next one, sir. Next, एक आप ध्यान में रखना कि कभी भी जो है अपॉर्चुनिटीज को हम बोलते हैं, अपॉर्चुनिटी को मराठी सॉरी हिंदी में क्या बोलते हैं, अपॉर्चुनिटी अवसर, हाँ अवसर जो है अपॉर्चुनिटी, इट नॉक्स एट योर डोर ओनली वंस. अवसर जो है आपके जीवन में एक ही बार आएगा. अगर आपने दरवाजे खोल दिए तो उस अवसर का आप इस्तेमाल कर सकते हैं. If you don't look at opportunity, it will not come again. वो कहीं और चली जाएगी. And therefore it says 21st century belongs to India because world is looking at India and you are the leaders of that India. And therefore I say again, बना के अपना रास्ता जो भीड़ से निकल गया. That अवसर will come to you provided you are अवसरवादी. उस अवसर को आप ढूंढिए. मान लो आप प्लेसमेंट के लिए जाते हैं कहीं कंपनी में, कहीं आपको अभी बुलाएंगे जब भी आपका दो साल के बाद जाएंगे आप. अब आप बोलोगे कि यार जब तक मेरे को 50,000 नहीं मिलेगा ना, मैं काम नहीं करूंगा पार्टनर, भूखा मर जाऊंगा मैं. पर मैं 50,000 के नीचे नौकरी नहीं करूंगा. फिर आप भूखे रहो, आपकी लायक ही वो है क्योंकि आपने सोच ही लिया ना कि भूखा मर जाऊंगा मैं. पर यदि आपने सोच लिया कि नहीं मुझे 10,000 भी अगर मिल गए, मैं काम करूंगा और अपनी योग्यता के जरिए एक साल में मैं कंपनी को सिद्ध करके दिखाऊंगा कि मेरी योग्यता ज़्यादा है, 50,000 तब भी आपको मिल जाएंगे. So we have to see from that point of view. Always remember on that. And blessings are the people जिनको श्रेय उनको ही मिलता है, जिन पर ईश्वर की कृपा होती है. ईश्वर की कृपा केवल उन्हीं पर होती है जिनके ऊपर माता पिता की कृपा होती है, गुरुओं की कृपा होती है, टीचर्स की कृपा होती है, आशीर्वाद की कृपा होती है.
आजकल लोग क्या बोलते हैं, यार कोई भगवान ढूंढ लो, इंग्लिश में क्या बोलते हैं उसको, गॉड फादर। ये वर्ड सुना आपने, हैं? यू मस्ट हैव ए गॉड फादर। फादर होना हो गॉड फादर जरूर चाहिए, मतलब कोई नेता से दोस्ती कर लो, वो आपको नौकरी लगा देगा। डोंट वरी अबाउट गॉड फादर, यू रिस्पेक्ट योर फादर, गॉड विल हेल्प यू। तो डोंट वरी अबाउट द गॉड फादर, किसी का नहीं होता। आप सीढ़ी के सहारे आप दीवार पर चढ़ जाएंगे, लेकिन आसमान पर आप नहीं जा पाएंगे। तो किसी के सहारे की जरूरत आपको नहीं पड़ना चाहिए दुनिया में कभी भी। नेक्स्ट वन, एंड देयरफॉर अपॉर्चुनिटी विल कम, आइडेंटिफाई द अपॉर्चुनिटी, सीक द अपॉर्चुनिटी, एक्सप्लॉइट द अपॉर्चुनिटी एंड बिकम एक्सीलेंट इन द वर्ल्ड, देन यू विल बी एबल टू डू वेल। नेक्स्ट, मैंने आपको बताया कि इन्हीं पे पार चलता है, अर्थ वाटर एयर फायर स्पेस। आपका मोबाइल फोन जो है किस पे काम करता है, इट इज वर्किंग ऑन स्पेस ना, सैटेलाइट स्पेस में काम कर रहे हैं। आप यहां से बटन दबाते हैं, द मैसेज गोज देयर, इट रीचेस टू योर सपने का राजकुमार या राजकुमारी जो भी सुन रहा होगा उसको, और वहां से जवाब आता है, वो भी स्पेस के जरिए से आता है। बट डू यू रिमेंबर वन थिंग, अगर मान लीजिए आपने अभी SMS किया अपने फ्रेंड को, आपने कॉल किया और वो कॉल, उनका मोबाइल बंद है, जब भी वो मोबाइल ऑन करेगा तब उस पर वो मैसेज आएगा, आई ट्राइड टू कॉल यू एट सो एंड सो टाइम, बराबर है कि नहीं? तब तक वो मैसेज जाता कहाँ है, आपने तो भेज दिया उसको। इट रिमेन्स इन वायुमंडल, इट रिमेन्स इन द स्पेस, और जैसे ही उसको वो कनेक्शन मिल जाता है, वो मैसेज उसके मोबाइल पे पहुंच जाता है। इसका अर्थ क्या है कि आपके सीक्रेसी कोई नहीं है, आपकी तमाम बातें जो है कोई ना कोई सुन रहा है। जहां से भी मोबाइल बनते हैं, आप 20 साल के बाद भी आकर जाइए कि किस राजकुमार ने किस राजकुमारी को रात को 11 बजे बुलाया था, वो बता देगा फलानी जगह पर था, वो बता देगा आपको। सो योर सीक्रेसी इज अफेक्टेड, सो डोंट गो टू मच ऑन दिस फेसबुक और ये कि आई एम सो एंड सो, मैं तो हजारों का राजकुमार हूँ, राजकुमारियाँ मेरे पीछे घूमती, कोई नहीं घूमता, बैल नहीं आते आपके पीछे, राजकुमारी कहाँ से आएगी? योर प्राइवेसी विल बी रिफ्लेक्टेड, समबडी इज लिसनिंग टू समबडी इन द वर्ल्ड। व्हाट इज द वे, सेकेंड वन इज द एयर, द फायर, एनर्जी, पेट्रोलियम एनर्जी, इट इज ऑल पावर ना, कोल एनर्जी, वाटर एनर्जी, विंड एनर्जी, सोलर एनर्जी, इज ऑल पावर। You are making money, earth, you are using earth throughout the world. Next one is the weather and water. पानी की बोतल जो है, जो आप पीते हैं, बिस्लरी जो कुछ भी आप पीते हैं यहां पर है, इसी पानी की बोतल को आप चौगड्ढे पे खरीदेंगे तो आपको 15 रुपए की मिलेगी, है ना? सेम वाटर बॉटल अगर आपने बॉम्बे में बैठ के हयात में खरीदी तो 110 रुपए की मिलती है, पानी तो वही है। मैं खुद तो अभी 3 दिन पहले, 110 रुपए की मिलती वहां बॉटल, पानी वही है, पर वही पानी हम लोग गांव में बैठ के पीते हैं, वहां बिस्लरी नहीं पीते ना हम, उसी कुएं का पानी हम पीते हैं, हमारी माँ जाती है वहां धोने के लिए, कपड़े भर के हम लाते हैं, गांव से जाते हैं, नदी में जाते हैं, कुछ होता है आपको? पर जिसको जिंदगी में बिस्लरी पीने की आदत ही पड़ गई है, उसको दूसरा पानी पिला दो, उसको प्रॉब्लम खड़ा हो जाएगा, वो पता नहीं कहां भागेगा वो। सो इवन वाटर हैज बिकम वे ऑफ मेकिंग मनी। और आप बड़े बड़े TV पर एडवर्टाइजमेंट देते हैं, हेमा मालिनी बोलती है बच्चों को एक्वागार्ड का पानी पिलाइए, कोई दूसरी फिल्म एक्ट्रेस आएगी बोलेगी इसका पानी पिलाइए, कोई नहीं बोलेगा आपको पानी पीजिए, कभी नहीं बोलेगा आपको, हमेशा आपको TV पर मिलेगा टाटा का नमक खाइए, मेरे पिताजी के समान बलवान बन जाइए। टाटा का नमक खाने से अगर पिताजी बलवान हो गए होते तो पहलवान ना हो जाते अभी तक, पर टाटा का नमक खाइए ये आपको बताने के लिए वो करोड़ों रुपए का विज्ञापन देते हैं और अरबों रुपए कमाते हैं वो लोग। तो दिस इज द पॉइंट कि 5 स्टेट जो है पूरी दुनिया इस पर ही चलती है। यदि आपने सोचना है कि मैंने ये करना है तो इनके ऊपर ही आपको काम करना पड़ेगा, छठवा एलिमेंट नहीं आएगा आपको। मोबाइल कंपनी में आपको काम करना है, बैंक में काम करना है, कहीं भी काम करना है, रिमेंबर दिस। नेक्स्ट वन सर, एंड देयरफॉर फूड इज वन पार्ट विच इज कमिंग इन द वर्ल्ड, कोर्सेज आफ्टर कोर्सेज ऑन फूड। नेक्स्ट वन बैटल फील्ड ऑफ टुमारो। नेक्स्ट वन, इस पर भी आपको काम करना पड़ेगा। अगर आपने किसी कंपनी में नौकरी करना है, आपने
तो आपको जानकारी होना चाहिए इन तमाम के बारे में. हेलीकॉप्टर कैसे चलाना है इसकी जानकारी आपको अभी जरूरत नहीं है, यू डोंट रिक्वायर. पर हेलीकॉप्टर चलता कैसे है ये तो आप पढ़ सकते हैं ना किताब में बैठ के. दैट इज द पॉइंट. नेक्स्ट वन, स्पेस क्राफ्ट कैसे चलता है ये आपको देखना पड़ेगा. ये आर्मी के लिए नहीं है, ये पूरी इंडस्ट्री के लिए है ये तमाम पर, क्योंकि बनाने वाले तमाम कंपनियां हैं ना इसकी. आर्मी नहीं बनाती है, तो आर्मी चलाती है. आर्मी या एयरफोर्स हम चलाते हैं कि किसके ऊपर डालना है, मुशर्रफ के ऊपर डालना है, हाफिज सईद के ऊपर डालना है, याया खान के ऊपर डालना है, वो हम फैसला करते हैं. पर बनाने वाला कोई आप सभी के होते हैं साइंटिस्ट, तमाम जो होते हैं देर आर यंग साइंटिस्ट. नेक्स्ट वन, डाइट जो है आप ये पिज्ज़ा हमबर्गर जो खाते हैं ना आप, ये दिल मांगे मोर, डोंट डू दैट. आप सादा खाना खाइए. आप फिर आप बोलेंगे बुढ़ा पागल हो गया, ना खुद खाएगा ना हमको खाने देगा. आप देखिए जो लोग पिज्ज़ा हम खाते हैं उनकी ओबेसिटी बढ़ रही है, मोटापा बढ़ रहा है. यूरोप में एक ये बीमारी फैल गई है, ओबेसिटी इज ए बिग प्रॉब्लम. नेक्स्ट वन, आप मान लीजिए पैराशूट ड्रॉन तेल बेचते हैं, मान लीजिए आप वो आपको पैराशूट का तेल बेच के अरबों रुपया कमाते हैं. पर ये तेल आप इंडिया में बेचेंगे तो खरीदेगा लोग? अगर यही तेल आपने अफ्रीका में बेचा तो कोई खरीदेगा क्या उसको? उनके बाल ही 1.5 इंच के होते हैं, आप जितना मर्जी तेल डाल दीजिए वो उगते नहीं ना वहाँ पर. तो व्हेन यू गो इन मार्केटिंग यू हैव टू सी कि कौन सी चीज़ कहाँ इस्तेमाल की जाती है. कैन यू सेल दिस तेल ऑयल पैराशूट ब्रांड इन अफ्रीका? कोई लेगा आपका? कौन लेगा? और जो लेगा वो बोलेगे पागल हो गया है. तो क्योंकि तेल के लगाने से अगर बाल आ जाते तो तेली जो तेल पैदा करता है उसके तो भारी बाल होना चाहिए था ना. इट डजंट हैपन लाइक दैट. बट यू सी टुडे कॉस्मेटिक इंडस्ट्री जो है, ये कॉस्मेटिक यानी लिपस्टिक, लवली फेयर, फेयर लवली और वो सब, इट इज $37 बिलियन. $37 बिलियन की इंडस्ट्री है ये. और वो टीवी पर आपको दिखाते हैं लवली फेयर लगाइए, काले का गोरा बन जाएगा, गोरे का काला बन जाएगा, काले का तो बिल्कुल ही सत्यानाश हो जाएगा. लवली फेयर जो क्रीम है वो हिंदुस्तान का सबसे महंगा क्रीम है, बराबर है? ट्यूब आता है ना एक, वो है ना, उसको दिखाती है, फट से लगाया, टीवी में देखते हैं वो, देखो सवेरे तक गोरी हो गई, उसकी शादी भी हो गई, रात को फिर घर वापस, क्योंकि आदमी को पता लगा अरे तो काली थी. तो अरबों रुपये कमा रहे हैं लोग बैठ के. मैं एक बुद्धिविहीन व्यक्ति हूँ, अकल नहीं है मुझे. मैं कई बार सोचता हूँ कि अगर लवली फेयर लगाने से काले का आदमी गोरा बन जाता तो क्या अफ्रीका में एक भी व्यक्ति काला बचता क्या? उनके पास पैसा नहीं है क्या? और काला होना कौन सा गुनाह क्या है? कौन सा गुनाह था? रामचंद्र जी गोरे थे, बेचारे जंगल में ही घूमते रहे 14 साल तक. कृष्ण भगवान काले थे, उन्हें ऐश की, अर्जुन को दिखाया वहाँ पर बाढ़ लगवा दिए. तो काले होना कोई गुनाह नहीं है. और इसीलिए हम उनको बोलते हैं वो योग पुरुष थे, लॉर्ड कृष्णावाद उन्होंने योगा. एंड रामचंद्र जी को बोलते हैं हम मर्यादा पुरुषोत्तम थे वो. परंतु काले का गोरा बनाने के लिए लोग अरबों रुपया कमा रहे हैं. लिपस्टिक लगाइए, तेल लगाइए, आज तक कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं मिलेगा आपको ये टेबलेट खरीदने से. आपका चरित्र बनता है, आपकी पर्सनैलिटी बनती है, आपकी बुद्धि बढ़ती है. वो सलमान खान एक च्यवनप्राश बेचता है आजकल वो टीवी पर ना, हाँ, कि ये च्यवनप्राश खाएंगे आप तो आपकी बुद्धि बढ़ जाएगी. मेरा लड़का 80% में उसको मार्क मिल गया. पर जो बेचारा वो बादाम पैदा करता है, जिसके बगीचे में बादाम होती है, वो तो वहीं डला हुआ है ना. तो बादाम से बना हुआ च्यवनप्राश खाने से अगर आपकी बुद्धि बनती तो जो आदमी उस बादाम को पैदा करने के लिए है वो तो चाणक्य होना चाहिए था ना. वो तो बेचारा वहीं मर रहा है ना. सो डोंट गेट कैरिड अवे बाय दिस टीवी एडवर्टाइजमेंट. बट यू सी ऑल टेलिंग लाइज, एब्सोल्यूट लाइज. इंडिया में एक साबुन बनता है अपने यहाँ, यू नो, पूरे विश्व में भारतवर्ष ही एक ऐसा राष्ट्र है जहां पर कि साबुन आप हाथ पे लगाइए आपका चेहरा गोरा हो जाता है. और चेहरा ऐसा गोर होता है कि साबुन हाथ पे लगाओ वो लड़की बोलती मम्मी, माने लड़की मम्मी जो है वो लड़की की तरह दिखती है साबुन लगाने से. देखा होगा आपने टीवी में ना, उसका आपको सेल मालूम कितना है? इट इज 2250 करोड़. उस साबुन का इस पिछले साल का जो बिक्री थी वो 2250 करोड़ की बिक्री है, लोगों को बेवकूफ बना करके. लक्स आजकल आता है वो, है ना, क्या है दीपिका पादुकोण ना, वो आती है लक्स साबुन लगाती है ना, वो पहले वो टीवी वो लिफ्ट में दिखाते हैं, फिर धीरे से आपको आँख मारेगी वो, है ना. आप बोलोगे यार वही साबुन लगाओ,
और साबुन लगा के आप खड़े हो, थप्पड़ पड़ जाएगी आपको जोर से, किसी को रगड़ देगा आपको कोई ना कोई. सो डोंट गेट कैरीड अवे बाय दैट. उस लक्स साबुन का जो है 1900 करोड़ की बिक्री हुई है इस साल. एक है गोदरेज है 1000 करोड़, संतूर जो है वो जो मम्मी बचते ना वो बास्केटबॉल डाल रही है मम्मी, वो 1200 करोड़ का बेच दिया उन्होंने. तो दुनिया को बेवकूफ़ कैसे बनाना और आपने दुनिया को बेवकूफ़ बना के पैसे कैसे कमाना, यही तो बुद्धिमत्ता है. और क्या है, इंद्रियां तो वही काम करती ना आपकी. सो यूज द ब्रेन पावर. ब्रेन इज द मेन पावर ऑफ द वर्ल्ड. नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन. एंड देयरफॉर डोंट वरी अबाउट द स्कैम पार्ट, डोंट वरी अबाउट टीवी वगैरह. नेक्स्ट, इंटरनल मैनेजमेंट ऑफ योर ओन टाइम, योर ओन लाइफ इज वेरी इंपॉर्टेंट. इफ यू कान मैनेज, आप ये ध्यान रखिए, और ये बात जो है दुनिया के किसी किताब में आपको लिखी हुई नहीं मिलेगी, मैं जो आपको जो बता रहा हूँ. आज 21 जुलाई 2015, बराबर है, डेट ठीक है, टाइम भी ठीक है, सन भी ठीक है. नहीं आप बोलोगे बुड्ढे उसको पता ही नहीं आज तारीख कौन सी है. 21 जुलाई 2015, ये आपके जीवन में कभी नहीं आएगा दोबारा वापस. इट जस्ट के नॉट कम. आप अंबानी अंबानी के बाप हों, आप चाहे कोई हों, वो ओसामा बिन लादेन हो या ओबामा हो, ये आपके जिंदगी में दोबारा कभी नहीं आएगा. 2016 आएगा, 17 आएगा, 18 आएगा, 19 आएगा, 20 आएगा. 2015 विल नेवर कम इन योर लाइफ. सो व्हाट इज द मीनिंग, जिसने आज का इस्तेमाल ठीक से कर लिया उसी का कल ठीक बनेगा. यूटिलाइज योर टुडे. टुडे इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल ऑफ अस. जो आपको कॉलेज में पढ़ाते हैं, फैकल्टी में पढ़ाते हैं, जो किताबें पढ़ रहे हैं आप, अगर आप यही सोचते हैं आज मैं सो लेता हूँ कल पढ़ूंगा, आज तक किसी ने कल देखा है यहाँ पर कॉलेज में? एनीबडी, एनीबडी हु हैज सीन टुमारो? इफ नोबडी हैज सीन टुमारो, हाउ कैन देयर बी टुमारो? टुमारो, टुमारो ये केवल एक कल्पना होती है अपने मस्तिष्क की. वो सिनेमा में गाने वाली आना वाला कैसा होगा, दिल कैसे होगा, वो सब सिनेमा में ठीक है, वो चलता है. वास्तव में टुमारो है नहीं, जिसने व्यक्ति ने ये इंग्लिश शब्द बनाया है डिक्शनरी में उसने भी टुमारो कभी देखा ही नहीं है. ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जो कुछ भी है वो आज है, अब है. ये 2 साल जो हैं आपके पढ़ाई के लिए हैं उसमें ही आप काम कीजिए. आप ये मत कीजिए कि 3 साल पढ़ जाऊँगा मैं. यूटिलाइज योर टुडे एंड द बेस्ट थिंग इज टू यूटिलाइज योर टुडे. स्टडी वेल, स्पेंड योर डे वेल टुगेदर. कल पढ़ेंगे, परसों पढ़ेंगे, 1 साल के बाद पढ़ लेंगे, कॉपी कर लेंगे. आप कॉपी अभी करने से बुद्धि नहीं आएगी, डिग्री आ जाएगी आपको, लेकिन आप पकड़े जाएंगे वहाँ पर. नेक्स्ट वन, नेक्स्ट. एंड देयरफॉर जो एलिमेंट आपको चाहिए वो है रिलायबिलिटी. जिस कंपनी में आप काम करेंगे, जिस ऑर्गेनाइजेशन में आप करेंगे, आप कितने रिलायबल हैं. आपके पिताजी बोलते होंगे या आपकी माताजी मान लो किसी ऑफिस में काम कर रही हैं, बोलते हैं यार कोई रिलायबल आदमी चाहिए हमको. आपको घर में चौकीदार चाहिए, आप क्या बोलते हैं, कोई रिलायबल विश्वास वाला आदमी चाहिए. अगर आपको ड्राइवर भी चाहिए तो बोलते हैं यार कोई विश्वास वाला हो जो मेरी बिटिया को स्कूल तक ले जाएगा, वापस ले आएगा. रिलायबिलिटी इज ए मस्ट. हाउ रिलायबल यू आर. सेकेंड इज द रगेडनेस. वो स्पेलिंग में थोड़ा गड़बड़ है. रगेडनेस मतलब आप में कष्ट सहन करने की क्षमता होना चाहिए आप में. यू शुड बी रगेड इनफ. बना के अपना रास्ता जो भीड़ से निकल गया. यू शुड बी रगेड इनफ. एंड देन इज द रिडंडेंसी कि आज जो आपने काम किया है कल आपकी उपयोगिता कम नहीं होना चाहिए. माने आपकी जो उपयोगिता है उस ऑर्गेनाइजेशन को, उस संस्था को जहां आप काम कर रहे हैं उसमें हमेशा होती होना चाहिए. अगर ये 3 गुण आपको हो गएंगे तो आपको कम से कम 1 लाख रुपए महीने का पैकेज मिलेगा. और मैं इसको उदाहरण देता हूँ. सर आई टेक 5 मिनट मोर. सर एनीबडी गेटिंग बोर? हाँ सर ने वो सलमान खान को ही बुलाया, वो तो बैठा होगा बेचारा, वो उसको बुला दे, यहाँ पर लगा देते हैं. हाँ हाँ, पर वो टी शर्ट खोल के आएगा, वो ऐसे ही आएगा दबंग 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 करते हुए. एम आई बोरिंग यू? श्योर? केवल बुड्ढे को खुश करने के नहीं बोलना. हाँ कि अब आया है चलो इसको ही थोड़ा कुछ कर देते, ऐसा नहीं है. ओके, आई वाज टेलिंग यू अबाउट दी रगेडनेस. मेरा बेटा है, मेरे 2 हैं, एक आर्मी में कर्नल साहब हैं, काम कर रहे हैं अभी, वो विदेशों में काम करते हैं वो बहुत से, छोटा है कॉर्पोरेट वर्ल्ड में है वो. बी टेक्नोलॉजी किया उसने, 5 साल का एक कोर्स होता है,
सेंटर फॉर एनवायरमेंटल प्लानिंग टेक्नोलॉजी में बी टेक 5 साल का होता है, नॉर्मल इंजीनियरिंग में 4 साल का होता है, वहाँ 5 साल का है, उसने किया हो और उसका कॉलेज में प्लेसमेंट हुआ। एक घेरजी इंडिया ईस्ट नाम की कंपनी है, स्विट्जरलैंड की थी, उसने उसका इंटरव्यू लिया बॉम्बे में, मुझे नहीं मालूम था, और उसने उनको पूछा कि ठीक है हमने आपको सिलेक्ट कर लिया है, कितना आपको तनख्वाह चाहिए, वो बात की बात है, पर आपको हम 3 जगह बताते हैं, आप 3 में से 1 जगह बताइए जहां आप काम करना चाहते हैं। यू कैन वर्क इन बॉम्बे, यू कैन वर्क इन पुणे, और यू कैन वर्क इन भुज, गुजरात में जो है। तो मेरे बेटे ने फ़ोन किया कि डैडी मेरा सिलेक्शन हो गया, ऐसे गुड कॉन्ग्रेचुलेशन, तूने कभी बताया नहीं मेरे को, इसने नहीं, मैंने अप्लाई किया था, वो हो गया, मेरा काम हो गया, ऐसे गुड, वेरी गुड। इसे पर एक प्रॉब्लम है छोटा सा, ऐसे बोलो क्या है। बोले वो मेरे को पूछ रहे हैं कि मैं पुणे में काम करूं, बॉम्बे में काम करूं, या भुज में काम करूं। नॉर्मली ऐसे होता नहीं है, पर उन्होंने कंपनी ने पूछा उसको, तो बोलो बेटा तू भुज में जाके काम कर। बेटा बाप से बोल रहा है, डैडी आई थॉट यू आर माई फादर। मैं बोला बेटा सर्टिफिकेट में तो यही लिखा हुआ है, अब तू ढूंढ ले कहीं और। इसे आई थॉट यू विल टेल मी टू वर्क इन बॉम्बे, ऐसे नहीं, यू टेलीफोन आपने किया मुझे, इंटरव्यू आपने दिया, अप्लाई आपने किया था, पूछ आप मेरे से रहे हैं, तो अगर आपने मुझे पूछा है तो मैं बुद्धिमान तो नहीं हूँ, बुद्धिविहीन व्यक्ति हूँ, तो मैं बोल रहा हूँ तेरे को कि तू भुज में जाके काम कर। गुस्सा हो गया, हर बेटे का फर्ज होता है अपने बाप पे गुस्सा होना, जन्मसिद्ध अधिकार है, पैदा ही क्यों किया तुमने हमको, लड़के पूछते हैं आजकल, है ना, मोबाइल नहीं खरीद सकते तो हमको पैदा क्यों किया, फटी हुई चड्डी नहीं दे सकते तो आपने वैष्णो देवी क्यों गए थे आप मांगने के लिए मेरे को। हर बेटा अपने बाप से बोलता है कि तुमने हमको पैदा ही क्यों किया, हमने बोला था क्या तुमको, मोबाइल पे फ़ोन किया था मेरे को पैदा करो, नहीं। तो उसने भी यही बोला, उसने ऐसे बेटा इट्स अप टू यू, इफ़ यू वांट टू गो यू गो, इफ़ यू वांट टू वर्क इन बॉम्बे आई गॉट नथिंग, इफ़ यू वांट टू वर्क इन पुणे आई गॉट नथिंग टू डू। एनीवे ही वेंट टू भुज, भुज जो शहर है उसमें भूकंप आया था बहुत बड़ा, पूरा तबाह हो गया था वो अंजर भुज पूरा गुजरात। और जिस दिन ये भूकंप आया था उस दिन यही लड़का अहमदाबाद में अपने हॉस्टल में बैठा हुआ था, और वो चड्डी बजाने पहन के बाहर बगीचे में घूम रहे थे, सवेरे की टाइम थे 9 बजे जब भूकंप आया था, तो उसने अपनी बिल्डिंग को गिरते हुए देखा, उस कॉलेज बिल्डिंग को गिरते हुए देखा उसने, और वहाँ जाके उसने फिर काम किया 3 साल। अब वो मेहनत तो उसको करना पड़ी, तकलीफ तो उसको ही, तंबू में रहना पड़ता था, खाने को जो मिल गया, मेरा दूसरा बेटा भी वहीं था वो उस समय भुज में ही था, वो आर्मी में था, वो लोग भी वहाँ सहायता कार्य कर रहे थे। आज उस लड़के को वो केवल दुनिया में कुछ लड़के हैं जिसने अपने खुद की कॉलेज की बिल्डिंग को गिरते हुए देखा है और भुज में जाकर के उसने कंस्ट्रक्ट किया है। अब आज उसको इतना पैसा मिलता है कि पिछले 5 साल से वो ट्रेन में नहीं बैठा, टाइम ही नहीं उनके पास। मैं उसको बोलता हूँ बेटा कभी कभी ट्रेन में बैठ लिया कर, डैडी टाइम नहीं है। मैंने उसको इतना पैसा मिलता होगा, कंपनी देती होगी, सवेरे वो बॉम्बे आता है, और आपसी आपकी उम्र का ही है, इधर जस्ट 31-32 है अभी, ठीक से पता नहीं, मतलब 32 ही है, नहीं बोले तो अपने बेटे का ही पता नहीं इसको, तभी तो लड़का बोलता है तुम्हारे बाप होगी नहीं, ही हैज नो टाइम। पर ईश्वर की कृपा थी उसको कि उसको एक उसने एक्सपर्टी हासिल की है कि जब वो खड़ा होता है तो ही कैन मेक आउट कि अर्थक्वेक का कितना ट्रेमर ये बिल्डिंग सहन कर लेगी। उसको एक देवी शक्ति है, जो कुछ भी आप बोल दीजिए उसको। अगर यही काम उसने बंबई में किया होता उसको समझता क्या कुछ, पुणे में बैठा होता कुछ समझता क्या, उसको मम्मी रोज दुलाती बेटा एक चपाती और ज़्यादा खा ले, भूखा रहने की आदत पड़ती है उसको। हाँ माँ तो उसको 1 कोटी दे दी, 2 और दे देती, पहले वहाँ जाके उसको 2 दिन खाना नहीं मिला। तो भूख क्या होती है, अभाव क्या होता है, उसकी पहचान उसको हुई ना वहाँ पर। और आज वही बेटा जो है वो पिछले 5 साल से ट्रेन में नहीं बैठा, और उसकी जो वाइफ है, हमारी जो बहू है, वो उससे भी बड़ी है, वो भी शी इज़ ऑल्सो HR, वो जो न्यूक्लियर एनर्जी उसमें काम करती है, वो यहीं से पढ़ी हुई पुणे की, और सब वो 30-31 साल के हैं, छोटे ही हैं, मेरी नात है छोटी सी एक, ठीक है ना। उसको मैंने फ़ोन किया, बेटा उसको सौरभ को बोल यार कभी ट्रेन में आया कर, से डैडी टाइम नहीं है। मैंने कहा तेरे हस्बैंड को टाइम नहीं है, तेरे को भी टाइम नहीं है, हवाई जहाज से आने का टाइम तेरे पास है। फिर उसने मेरे ऊपर रामबाण मारा एक, आई टेल यू गर्ल्स आर ग्रेट, मैं तुमको सल्यूट करता हूँ। ऐसे डैडी हमको दिल्ली से पुणे आने में 24 घंटे का टाइम लगता है, फास्टेस्ट ट्रेन तुरंत, तो AC फर्स्ट में बैठ के।
ही से अगर वही 24 घंटे में से अगर 20 घंटे मैंने मम्मी के साथ बैठ के बात की तो मुझे मज़ा आएगा। मैं बोला बेटा 21वीं सदी में तू एकमेव बहू है जो अपनी सास के साथ बैठना चाहती है और हवाई जहाज से तू आएगी। हमने कहा तेरे को तो नोबेल प्राइज़ मिलना चाहिए कि बहू अपने सास के साथ बैठ के अच्छा टाइम गुजारेगी। कभी आप कल्पना कर सकते हैं, सोच सकते हैं बात कभी आप? पर उसने रामबाण तो मेरे को मार दिया ना। आई वॉज कन्विंस लुक एट माई डॉटर इन लॉ, बट द फैक्ट इज कि दे हैड टू स्ट्रगल हार्ड, दे हैड टू वर्क हार्ड एंड टुडे दे आर डिमांडिंग द प्राइज व्हाट दे वांट टू डिमांड। व्हाई आई एम गिविंग यू दिस, नॉट दैट माई सन इज सो बिग, नो नो दैट इज नॉट द पॉइंट। तकलीफ सहन करने में आप कभी आप कमतरता मत कीजिए। आप यदि तरुणपन में अगर आपने तकलीफ सहन कर ली तो आप बन जाएंगे जो बनना था, दैट इज द पॉइंट। सो व्हेन यू आर लुकिंग फॉर जॉब या लुकिंग फॉर प्लेसमेंट, डोंट से कि मेरे ऑफिस में एयर कंडीशन लगा होना चाहिए। एयर कंडीशन लगा होगा बिजली नहीं आएगी, क्या करोगे आप? फिर तो आप वहां बैठ भी नहीं सकते ना। सो वर्क इन एनवायरमेंट विच इज गुड फॉर यू। नेक्स्ट लास्ट लाइन, या फर्स्ट थिंग एंड फॉरमोस्ट जहां से मैंने शुरुआत की थी, हैव फेथ इन योर सेल्फ। आत्मविश्वास आप में होना चाहिए स्वतः, फेथ श्रद्धा आस्था स्वयं में होना चाहिए। आई कैन डू इट, मैं ये कर सकता हूं, मैं कर सकती हूं, मुझे करना ही पड़ेगा। दैट इज द पॉइंट यू शुड टेक। द सेकेंड इज फेथ इन द ऑर्गेनाइजेशन, जहां भी आप काम करते हैं, जिस संस्कार में हैं, जिस परिवार में आप हैं, अपने माता पिता में फेथ इन द कॉमरेड्स कलीग, अपने दोस्तों में आपको फेथ होना चाहिए। फेथ इन योर सीनियर्स, जो फैकल्टी आपकी है, जो आपका मैनेजमेंट है, आपको आस्था होना चाहिए उनमें। फेथ इन द सिस्टम, जो एजुकेशन सिस्टम है, पढ़ाई का सिस्टम है, कंपनी का सिस्टम है, उसमें आपको फेथ होना चाहिए। इफ़ यू डोंट हैव फेथ देन यू हैव नथिंग। अ फेथलेस पर्सन इज ए होपलेस पर्सन। दैट इज द पॉइंट यू शुड सी, द फेथ इन द कॉज। इफ सपोज यू हैव जॉइंड अ बैंक, यू जॉइंड अ मार्केटिंग मैनेजर, यू जॉइंड एज ए फाइनेंस मैनेजर, वॉट एवर यू जॉइंड, यू हैव फेथ इन योर कॉज एंड फेथ इन इंडिया। आर्ट्स इज अ ग्रेट नेशन। मैं विश्व के बहुत जगह जाता हूँ, मेरे वहाँ ऐसे ही मैं लोगों को बोर करता हूँ जैसे मैं आपको बोर कर रहा हूँ अभी डेढ़ घंटे से। एक भी मतलब की बात नहीं की मैंने, अब की क्या एक बात? कोई मतलब की बात नहीं की ना, सब यहाँ वहाँ की तुक्का मार के निकल गया। और अब आप इतने अच्छे बड़े लड़के हैं, पढ़े लिखे हैं, अब आप तालियाँ बजाएंगे थोड़ी देर के बाद में, मुझे मालूम है। नहीं बजाना फिर भी बजाएंगे आप, और ज़ोर से बजाएंगे आप तो, कि बुढ़े को चलो इसी में खुश कर दो, है ना। फेथ इन द सिस्टम, फेथ इज अ मस्ट इन नेशन। आर्ट्स इज द बेस्ट नेशन इन द वर्ल्ड। द वर्ल्ड इज लुकिंग एट इंडिया विद अ ग्रेट होप। वहाँ के राष्ट्रपति आ रहे हैं, प्रधानमंत्री आ रहे हैं यहाँ मिलने के लिए, नॉट टू मीट ए ओल्ड मैन लाइक मी, बट टू मीट गुड पीपल लाइक यू, यंग पीपल। यू आर आवर होप। आप हमारी आस्था हैं, आप हमारा विश्वास हैं, आप हमारा आधार हैं, आप हमारा भविष्य हैं। यदि आप अच्छे हुए तो राष्ट्र आगे बढ़ेगा, अगर आप अच्छे नहीं हुए तो राष्ट्र नहीं बढ़ेगा। और संभवतः यही IIBM में आपको पढ़ाएगा, एक अच्छे विद्यार्थी से लेकर के एक अच्छतम विद्यार्थी, उच्चतम विद्यार्थी, उच्चतर व्यक्ति कैसे बनाया जाए। दैट इज द एम्फेसिस विल बी गिवन टू यू ऑन दैट। नेक्स्ट, द मोस्ट डिफिकल्ट थिंग टुडे इज पीपल आर लूजिंग फेथ इन इंडिया। आई एम श्योर आप में से 90% बोल देंगे इंडिया में क्या फ़ायदा है। आप सोचते होंगे, आपस में बात करते होंगे, यार हिंदुस्तान में कुछ मज़े नहीं आ रहा है यार, अमेरिका जाओगे वहाँ बोलते हैं अमेरिका में मज़े नहीं आ रहा है, हिंदुस्तान चलो। ऑल द अमेरिकन कंपनीज आर कमिंग टू इंडिया, द यूरोपियन कंपनीज आर कमिंग, ब्रिटिश कंपनीज आर कमिंग टू इंडिया। वाई आर दे कमिंग? दे आर लुकिंग एट योर कैपेबिलिटी, योर माइंड, योर कंस्ट्रक्टिव थिंग्स, तो यू बिकम द बेस्ट। और इसके बेस्ट के लिए आप तीन चीज़ केवल कीजिए आप, जो मैंने आपको बताया, वाई व्हेन व्हाट वेयर, उनको ध्यान में रखिए आप। सेकेंडली रिमेंबर, आज जो है वो कभी दोबारा नहीं आएगा, आज का इस्तेमाल कीजिए, कल की आप चिंता मत कीजिए। डोंट वेट फॉर टुमारो, आज पिक्चर देख के आता हूँ कल पढ़ाई कर लूँगा, वो कल आने वाला ही नहीं ना, कल है ही नहीं है। आप में से यदि किसी ने भी कल नहीं देखा है तो कल होगा क्या? एनीबडी हैज सीन टुमारो? आई एम आस्किंग यू अगेन। सो देयर इज, अगर आप नहीं देखा है तो वो टुमारो होगा कहाँ पर? वो केवल डिक्शनरी में है, वो केवल डिक्शनरी में टुमारो है, नथिंग नोन एज टुमारो। वो तो हमको बेवकूफ बना करके चले गए टुमारो। डोंट बिलीव इन दैट। एंड अनदर थिंग इज दैट ऑलवेज रिमेंबर,
hard work and success, they go together. Success जो है work के पहले पूरे दुनिया में एक ही जगह पर मिलती है आपको. Can you name that country? Success जो है वो work के पहले मिलता है वहां पर. कहां मिलता है? Any country? There can be none. The only place where success comes first before work is dictionary. Dictionary जो work, success जो है वो पहले आता है, work बाद में आता है. पर जीवन में ऐसा कभी नहीं होता है. यदि आपने मैट्रिक पास नहीं किया होता तो क्या आप बीकॉम कर पाते? और यदि आपने बीकॉम बीएससी बीए नहीं किया होता तो क्या एमबीए के लिए आप आते? यू कैन नॉट ना. सो देयरफॉर इट इज ऑलवेज वर्क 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 एंड द सक्सेस विल कम. एंड फाइनली आई मस्ट टेल यू, एक याद रखना आप, अश्वनेव गजनेव व्याघ्रनेव नैव च अजात पुत्र बलिदत्यातम दैवेन दुर्बलघातकम. अब आप बोलोगे ये बुढ़ा कौन से मुल्क की भाषा कर रहा है? ग्रीक है, जर्मन है, फ्रेंच है, अफ्रीकान है, कहाँ की भाषा? शिमला है, जपनीज है. अश्वनेव गज, थैंक गॉड, आई एम ग्लैड, आई मस्ट कॉन्ग्रेचुलेट यू दोज हु अंडरस्टैंड. अश्वनेव गजनेव व्याघ्रनेव नैव च अजात पुत्र बलि दद्यातम दैवेन दुर्बल घातकम. बलि कभी घोड़े की नहीं दी जाती अश्वनेव. कभी सुना है आपने कि हिंदुस्तान में फलाने फलाने जगह यज्ञ था, वहाँ घोड़े को बलि चला दिया? कभी सुना आपने? असंभव है. बिकॉज हॉर्स डिपिक द हॉर्स पावर, पावर टू क्रिएट. जब आप गांव में ट्रैक्टर खरीदते हैं, आपके पिताजी या पार्टी का पंप खरीदते हैं, पहले बोलते कितने हॉर्स पावर का है? वो नहीं पूछते कितने मैन पावर का है. पूछते हैं कभी? इट इज ऑलवेज हॉर्स पावर, द पावर ऑफ ए हॉर्स विच कैन क्रिएट द थिंग्स, जनरेट द पावर. सो हाउ कैन यू किल पावर? और जब संस्कृत लिखी गई थी तब ये हॉर्स पावर नहीं था वहां पर. और इसीलिए रामचंद्र जी का जो अश्वमेध यज्ञ था, जब गया है, जिसने हिम्मत करके उस घोड़े को पकड़ लिया उसको युद्ध करना पड़ता था, क्योंकि आपने उस हॉर्स के माध्यम से उस राजा को ललकारा है आपने. और इसीलिए आप उस पावर की कभी बलि नहीं दे सकते. अश्वनेव गजनेव, बलि कभी हाथी की भी नहीं दी जाती है, क्योंकि एलिफेंट डिपिक्ट द लॉर्ड गणेशा, बुद्धिमान, बुद्धिमत्ता, लंबी सूंड जो ढूंढ से देख लेता है कि विपत्ति कहाँ से आने वाली, बड़े बड़े कान जो पूरे विश्व का ज्ञान जो है वो उसको आत्मसात करता है, मस्तिष्क दिया है बड़ा भारी शोधने के लिए. और इन तमाम बड़ाइयों की चीत भी हाथी की जो आँख होती है हमेशा छोटी होती है, वो जमीन की तरफ लिखी है कि इतना महान होने के बाद भी वो जमीन से लगा हुआ होता है. आजकल टीवी एक्ट्रेस की तरह, वो लड़कियों की तरह, वो टीवी चश्मा ऊपर नहीं लगाता. कभी देखा आपने हाथी का चश्मा ऊपर लगा रहा है? नहीं, उसकी आँखें हमेशा ड्रॉप होती है, ड्रूपिंग आइज. एंड देयरफॉर हाउ कैन यू सेक्रीफाइस एलिफेंट? अश्वनेव गजनेव व्याघ्रनेव नैव च. शेर या सिंह की बलि देने का तो प्रश्न ही नहीं होता, क्योंकि वो तो स्वयं दुर्गा का वाहन है, दुर्गा शक्ति जो है उसका इस्तेमाल करती है. तो हाउ कैन यू सेक्रीफाइस टाइगर और ए लॉयन? अजात पुत्र बलि दत्यातम. बलि हमेशा दुर्बल की ही दी जाती है, बलि हमेशा बकरे की ही दी जाती है, बलि हमेशा मुर्गे की दी जाती है, क्योंकि मुर्गे की या दुर्बल व्यक्ति की रक्षा तो स्वयं ईश्वर नहीं कर पाएगा. दैवेन दुर्बल घातकम. आप अश्व बनिए, आप में बुद्धिमत्ता शुड बी लाइक एलिफेंट एंड द पावर शुड बी लाइक टाइगर और ए लॉयन, एंड देन यू विल बिकम दुर्गा शक्ति नागपाल. यू नो लड़की जिसने वो ठोक के रख दिया पूरे यूपी वालों को. एनीबडी फ्रॉम यूपी? एनीबडी फ्रॉम यूपी? ये नाम सुना आपने दुर्गा शक्ति नागपाल का? ठोक के रखा जिसने, आईएएस ऑफिसर, सबको ठोक के रख दिया उसने, डेढ़ डेढ़ साल बंद करके रखा उनको. बिकम दैट पावरफुल लेडी, आईएएस ऑफिसर, ग्रेट लेडी, ग्रेट पर्सन, हैट्स ऑफ टू हर. तो यू आर ऑल दुर्गा शक्ति. सो नोबडी कैन सेक्रीफाइस. कोई आपसे कभी गलत काम करवा ही नहीं सकता आपसे. सो बी द हॉर्स पावर, बी द एलिफेंट पावर, बी द पावरफुल पीपल इन द वर्ल्ड. यू आर द बेस्ट, you will remain the best. I wish you all the best, and God will be kind to you, and I'll come again and speak to you sometime. But don't get worried. ek din khana der se mila to ye nahi ki wo plate fekna shuru ho jayega. ye fti ka padh rahe hain aajkal, wo cinema institute mein kya ho raha hai, padh rahe hain na? kyun kar rahe hain wo protest, aapko malum hai?
वास्तविकता मालूम है उसकी? वहाँ क्या है कि एक विद्यार्थी पर सरकार जो है, भारतीय शासन 15 लाख रुपए खर्च करता है एक विद्यार्थी पर, गवर्नमेंट खर्चा करती है, जबकि मेडिकल में पास होने के लिए एक विद्यार्थी पर 3 लाख खर्च होता है, 3.5 लाख खर्च होता है, पर वो FTI जो है वो पैसा बनाने का जरिया बन गया है। 15 लाख रुपए खर्च करती गवर्नमेंट एक विद्यार्थी पर, और इसलिए जो विद्यार्थी हैं वो 3 साल का कोर्स जो है वो 6-6 साल तक चल रहा है, पैसा मिल रहा है। अब जो वहाँ डायरेक्टर आए हैं, जो कुछ आए हैं, वो थोड़ा कड़क आदमी है, वो बोलते हैं पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा इंडिया, इनको पढ़ने की आदत ही नहीं है। तो अब वो सड़कों पे उतर आया, कोई ढपली बजा रहा है, कोई ढोल बजा रहा है, बजाते रहो बैठ के आप। सो यू शुड रिमेंबर, पढ़ेगा इंडिया तभी बढ़ेगा इंडिया, और जब बढ़ेगा इंडिया तभी लड़ेगा इंडिया अन्याय से, अत्याचार से, बुद्धिमत्ता से आप जीतेंगे लोगों को, और तभी आप कामयाब बनेंगे। गॉड ब्लेस यू, विश यू ऑल द बेस्ट, सी यू अगेन, थैंक यू सो मच, विश यू ऑल द बेस्ट। Successful leaders see the opportunities in every difficulty rather than the difficulty in every opportunity. As rightly said by General Shekhar, dream with your eyes open. Thank you so much, sir, for giving such an inspirational session. Your thoughts went straight through our heart, and your words quoted as Dabang and its meaning will surely be remembered throughout our lives. Once again, a huge round of applause for sir.